Good morning. Atma Namaste. Welcome to the special day on the International Yoga Day. Let us invoke for the divine blessings. Put your hands to the heart, smile, relax, sit forward in your chairs, connect your tongue to the upper palate, spine erect. Raise your hands up above the crown. Mentally follow me to the Supreme Being, to the spiritual teacher, to all spiritual teachers, all the great, great ones, all the great chief ones, Yogi Ramacharaka, all the holy gurus, holy masters, saints, archangels, holy angels and spiritual helpers, to our higher souls and divine self, we humbly invoke for your divine blessings, for illumination and divine oneness, innocent to continue with spiritual practices, abundance and prosperity, divine help and protection, divine guidance, divine mercy, inner and physical healing. We invoke for very special blessings for thorough purification, strengthening, empowerment, upgradation to manifest our greatness in accomplishing great vision, bringing peace on earth to this group and accomplishing our purposes. We thank you for your divine presence, divine mercy, great patience, continued protection and this great opportunity in full faith under your crown with a deep gratitude. Inhale, absorb the divine energies and blessings as you exhale. Ajna, with deep respect, inhale. Exhale, heart with lots of love. Inhale, exhale. We thank you in full faith. So be it. Hum Parabrahman ka, Guru ka, aur sab Mahapurushon ka Aashirvaad ke liye aahvan karte hain aur kar diye hain. Margdarshan ke liye, rakshana ke liye, antarik bhautik upachar ke liye aur samruddhi ke liye, adhyatmik uddhar ke liye. Hamara kshamata badha kar, is group ke saath jod kar, dharti mein shanti lane mein योगदान दिलाने के लिए, आपका दिव्य उपस्थिति के लिए, करुणा के लिए, ये मौका के लिए, लगातार रक्षित करने के लिए हम आपको पूर्ण विश्वास के साथ धन्यवाद देते हैं. वेलकम टू दिस सेशन. आपका इस सेशन में स्वागत है. हम योग प्राणायाम के बारे में कुछ बताएंगे, फिर उसके बाद में एक्सरसाइज ब्रीदिंग के बारे में बताएंगे. उसके बाद हम थोड़ा सा एक्सरसाइज और ब्रीदिंग करेंगे, सिंपल जो हो सकता है. फिर हम आगे बढ़ेंगे, बाकी प्रेजेंटेशन करेंगे. हमारा इम्यून सिस्टम को किस तरीके से, क्या क्या तरीके से ठीक कर सकते हैं, ये प्रेजेंटेशन देखिए. एंड हम बाकी प्रैक्टिस करेंगे, आध्यात्मिक साधना करेंगे, बाकी दिव्य उपचार भी होगा. आप थोड़ा सजग रहिए, शांति से रहिए, हम सब मिलकर आगे बढ़ते हैं. वी डिस्कस अबाउट द इंटीग्रेटेड होलिस्टिक एंड कॉम्प्लीमेंट्री योग प्राणविद्या सिस्टम एंड इंपॉर्टेंस ऑफ एक्सरसाइजेस एंड ब्रीदिंग. देन वी विल डायरेक्टली गो टू द सिंपल एक्सरसाइजेस विच आर फीजिबल. देन वी डिस्कस फर्दर अप टू ऑल integrated aspects, complementary aspects, holistic aspects, and then we do the practices including guided divine healing. Relax and be attentive. It is a human heritage, not limited to anyone. It is limited by our receptivity, our own humbleness. ये मानवता का धरोहर है. एक किसी का जागीर नहीं है. ये हम कितना ग्रहण कर सकते हैं, ये हमारा ही ग्रहणशीलता और हमारे नम्रता पे आधारित है. योग प्राण विद्या का हीलिंग डिस्टेंस से किया जा सकता है. हम क्यों कर रहे हैं, वी कैन डू द योग प्राण विद्या फ्रॉम ए डिस्टेंस. हम ये सब क्यों कर रहे हैं, हमारा रोग को रोकने का क्षमता को बढ़ाना है. चाहे हम बीमार है नहीं है, कोई भी बीमार हो सकता है. हम उसे बचने के लिए एक ही तरीका है, हमारा इम्यून सिस्टम, जिसको रोग को रोकने का ताकत बोलते हैं, उसको बढ़त देना है, बरकरार रखना है. व्हाई वी वांट वाईपीवी सिस्टम इज बिकॉज वी हैव टू स्ट्रेंथन द इम्यून सिस्टम, वेदर इन्फेक्टेड और नॉट इन्फेक्टेड, वेदर वी आर कंडीशंस आर नो कंडीशंस, वी आर ऑल ससेप्टेबल. We are all susceptible. That means we have to do something to do upgrade our immune system and maintain it.
दैट्स वाई साधना रेगुलर प्रैक्टिस इज रिक्वायर्ड, इट हैज टू बिकम पार्ट ऑफ अवर लाइफ। साधना का मतलब डेली हम लोग जैसे अपना रोज का रोज चीज करते हैं, इसको भी करना चाहिए। जैसे हम उठने के बाद में ब्रश करते हैं, नहाते हैं, जो भी करते हैं, ये सब चीज करना चाहिए। द वे वी गेट अप एंड डू ब्रश योर टीथ, टेक बाथ एटसेट्रा, इट हैज टू बिकम पार्ट ऑफ इट। इट इज नॉट समथिंग सेपरेट फ्रॉम लाइफ, इट इज पार्ट ऑफ लाइफ, वे ऑफ लाइफ। ये जीवन के शैली के साथ में जुड़ जाना चाहिए। और हेल्थ, स्वस्थता हमारा प्रॉब्लम है, कोई और का किसी का प्रॉब्लम नहीं है, कोई डॉक्टर या किसी का प्रॉब्लम नहीं। हम खुद अपने अंदर में अपना क्षमता का उद्धार करना है और उसको बरकरार रखना है। हेल्थ इज नॉट द प्रॉब्लम ऑफ ए डॉक्टर एनीबॉडी, हेल्थ इज द प्रॉब्लम ऑफ एवरी वन वन सेल्फ। वी हैव टू टेक केयर ऑफ इट, वी हैव टू टेक रिस्पॉन्सिबिलिटी। Somebody will come and do something? No, you have to do yourself. Somebody is always there, of course. कोई आके करेगा ऐसा नहीं है, कर सकता है, लेकिन हम खुद क्या करें वो करना है। और दूर से चिकित्सा संभव है, इसके बारे में डिस्कस करते हैं, ये साइंटिफिक है। डिस्टेंट हीलिंग इज पॉसिबल एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम, इज वेरी इंपॉर्टेंट। या मोस्टली मोस्ट ऑफ द थिंग्स हैपन डिस्टेंस ओनली, वी आर हैविंग डिस्टेंट लर्निंग नाउ। वी विल लुक इन टू इट लिटिल मोर डीपली एंड we will see how it is possible and how it was made possible, and we have documentation and research towards it. Hum log documentation kiye, research bhi kiye hain iska, distant healing ke bhi research mein sara indication hai. Pehla basis ye samjhe hum log ki ye energy body hai, ek pranamay kosha hai, isko etheric double bolte hain, bioplasmic body bolta hai science। ये हमारे शरीर के अंदर और बाहर जो सबसे पहला अन्नमय कोश का अंदर और बाहर ये जो है इसको बोलते हैं प्राणमय कोश, एनर्जी बॉडी। इंटरप्रेटेटिंग इनसाइड एंड आउटसाइड एक्सटेंडिंग बियॉन्ड अवर बॉडी इज द एनर्जी बॉडी, विच इज द फर्स्ट बॉडी, दैट इज फिजिकल एंड एनर्जी बॉडी आर एक्चुअली वन बॉडी। ये भौतिक शरीर, ये प्राणमय कोश, दोनों एक ही शरीर है, क्योंकि एक दिखता है एक नहीं दिखता है, सूक्ष्म शरीर है, दोनों मिलके है। इसके अलावा और कोश है, लेकिन ये दो कोशों को समझो। अदर देन एनर्जी बॉडी देर आर मोर बॉडीज, बट अंडरस्टैंड द एनर्जी बॉडी वेरी इंपॉर्टेंट। सो द प्राणविद्या इज कनेक्टेड विद द नॉलेज ऑफ द एनर्जी बॉडी। सो अंडरस्टैंड दिस वेरी क्लियरली दैट द व्हेन यू सी अ पर्सन, ही हैज सर्टेन ग्लो, सर्टेन एंथुसियाज्म, सर्टेन जॉयफुलनेस, हिज एनर्जी इज गुड। यू लुक एट अ पर्सन, यू ऑलरेडी नो ही इज सिक, हिज एनर्जी इज लो। हाउ यू नो ही इज सिक? His radiation is lesser, his glow is lesser. Though we think that we are not able to see the energy body, we are able to see it. Look at a person who is joyful and enthusiastic, we would like to go to him. So if your energy body is very good, you automatically attract. If your energy body is low, sad, depressed, people would avoid to come to you. अगर आप कोई उत्साहित व्यक्ति है, लोग उनके पास जाते हैं, मतलब उनका आरा एनर्जी बॉडी आभा मंडल बड़ा है, वो लोगों को आकर्षित करेगा। जो उदास है वो उसको देख के लोग नहीं जाएंगे, मतलब दूर से ही हमको दिख रहा है ऊर्जा शरीर का परिस्थिति, आप भौतिक शरीर को देख के दिख रहा है। तो हम सोच रहे हैं हमें नहीं पता है एनर्जी बॉडी है। माँ को पूछिए बच्चा के बारे में, बताया कि देखते ही बताया कि बच्चा बीमार है बिना टच करे, क्योंकि उसका एनर्जी डाउन है, उत्साह कम है। मदर वेरी इजिली मेक्स आउट दैट द चाइल्ड इज नॉट ऑल राइट जस्ट बाय लुकिंग एट द चाइल्ड। व्हाई? बिकॉज द एनर्जी इज लो, शी इज यूज्ड टू सीइंग द चाइल्ड हाउ एक्टिव और इनएक्टिव बेस्ड ऑन जस्ट लुकिंग एट द चाइल्ड। दैट मीन्स वी आर एबल टू समहाउ परसीव द एनर्जी, बट वी आर नॉट एबल टू रियली क्वांटिफाई और अंडरस्टैंड इट। What does it mean? It means even before the sickness comes, the condition comes of energy body being weak. Energy body is affected, physical body gets affected. That's why it's called etheric double. Both are made for each other. जो प्रभाव ऊर्जा शरीर में होगा वो भौतिक शरीर में होगा, और वैसे वर्षा जो प्रभाव शरीर में होगा वो ऊर्जा शरीर में होगा। दोनों एक ही चीज है, एक एक दूसरे से अनुसंधान मिले हुआ है। ओके, ये चीज अच्छा समझिए आप। इसका मतलब एक है कि अगर आपको लगता है कई बार कि बुखार आने वाला है, लेकिन तब देखो बुखार नहीं आता है बच्चे के लिए, अपने के लिए, लेकिन उस टाइम पे एनर्जी कम है। इसका मतलब उस टाइम भी अगर उपचार किया गया तो बुखार से भी बच सकता है, या उस तरीके से बीमारी नहीं आएगी।
When you see a child or somebody, you feel that the person is sick, but when you see the temperature, it is fine. You know that it is going to get it. Preventive healing can be done, and maybe you will not land in such serious condition, child or yourself. So in any case, if you maintain the energy body, you will be protected from possibility of disease. So preventive healing, it is not only that people are affected, we want to heal. It is also that we maintain our energy system so that we are prevented from getting affected. So yoga pranayama integrates all those techniques by which you can sustain, maintain, improve the energy body and sustain, maintain, improve the immune system. Very, very important. And affected people, of course, they have to do this. We have to do for them. तो योग प्राणायाम क्या है हमारा रोग को रोकने का ताकत को बरकरार रखना है बड़ा कर रखना है बीमारी से आने से पहले बचना है और बीमारी हो गया तो भी कर सकते हैं और यहाँ ये बात है कि एनर्जी बॉडी अंदर और बाहर है यही समझिए इसका मतलब हम इस उपचार पद्धति में छूने का जरूरत नहीं है बिकॉज एनर्जी बॉडी इज इनसाइड एंड आउटसाइड फॉर द पेशेंट एज वेल एज फीलर यू डोंट हैव टू टच एंड वी डोंट प्रिस्क्राइब एनी ड्रग्स इट्स नो टच नो ड्रग थेरेपी हम कोई दवा नहीं देते अगर जरूरत पड़ने पर दवा ले ले वो उनका प्रॉब्लम है मरीज और डॉक्टर के बीच का बात है और फिर भी योग प्राण विद्या का हीलिंग और पद्धति अपनाया जा सकता है इफ सम पर्सन इज हैविंग अ कंडीशन एंड रिक्वायरिंग मेडिसिन इट इज मैटर बिटवीन द पर्सन एंड द डॉक्टर वी आर नॉट इन्वॉल्व वी सिंपली हील द एनर्जी बॉडी एंड इट कैन गो एज अ कॉम्प्लीमेंट्री दोनों साथ साथ चल सकता है पहला पॉइंट कॉम्प्लीमेंट्री समझ लो आप कॉम्प्लीमेंट्री का मतलब क्या है कि ये दूसरे पद्धति के साथ में चल सकता है और इसी से अगर ठीक होता तो ये अल्टरनेटिव भी है और दूसरे पद्धति से ठीक नहीं हो पा रहा है और कुछ लोग हमारे पास आते हैं फिर हम ठीक करते हैं सब टेक्निक यूज करके इसका मतलब इन उस पद्धति में अल्टरनेटिव हो गया इफ द पर्सन कम्स टू अस वी हील एंड ही आल्सो टेक मेडिसिन इन दैट केस इट इज कॉम्प्लीमेंट्री एनी मेडिसिन बट इफ वी हील एंड रिक्वायरमेंट ऑफ मेडिसिन इटसेल्फ डज नॉट कम दैट मीन्स इट बिकम्स कॉम्प्लीमेंट्री एंड कॉम्प्लीमेंट्री टू अल्टरनेटिव एंड इन सम सीरियस इंस्टेंसेस वेयर इज नो अदर ऑप्शन अवेलेबल They come to us, we use integrated approach and in that case also it becomes alternative. So complementary includes alternative. Where does the energy come to the energy body? There is abundant energy in the air, air prana. It comes from sun, it comes from the earth, it comes from whatever. Trees, air as prana. Which has a combination of pranas and also ground as prana, called ground prana. The problem is our physical body requires ground prana. We have no clean ground, and we require air prana. There is no clean air. That's another problem. And we have sun prana directly. Our first three main prana hai, ek dusre se jude hue hain. Solar prana se sara cheez juda hua hai. Surya ka prana hai, hawa mein hai. धरती में ये तीन प्राण एक जगह से हमको मिलता है और जगह से मिलता है वो है ट्रीस ये ट्रीस गिव यू ऑल द थ्री प्राण कॉम्बिनेशन एंड इट्स ओन प्राण बिकॉज दे आर रूटेड इनटू द ग्राउंड एक्सपोज टू द एयर एंड द सन ये धरती के अंदर उसके जड़ है ये हवा आसपास में है और सूर्य का रोशनी से तो ये बढ़ते हैं इनके पास में बहुत ज्यादा मात्रा में प्राण है वहां बैठ जाओ आपका उपचार हो सकता है अगर सही श्वास प्रक्रिया को पता है और बढ़िया जल्दी उपचार हो सकता है इफ यू नो हाउ टू ब्रीद यू कैन रियली डू फैंटास्टिक रिकवरी इन टर्म्स ऑफ स्ट्रेंथनिंग एनर्जी बॉडी सो फ्लोइंग वाटर आल्सो हैज ग्राउंड प्राणा एयर प्राणा सन प्राणा सो वाटर कंटेन्स एनर्जी इट अब्सॉर्ब्स एनर्जी You remember if you become wet in rain and if you don't wipe it, you become cold and all. What happened? Your energy has gone into the water. And water evaporates, it takes your energy. आप सोचिए आप बारिश में बहुत ज्यादा भीग गए आने के बाद आपने उसको पहुंचा नहीं है गीला रखा है तो आपका तापमान कम हो जाता है बुखार आता है जो भी होता है कोल्ड हो जाता है हमारा एनर्जी को पानी ने ले लिया मतलब पानी अब्जॉर्ब करता है एनर्जी वाटर एक्चुअली प्यूरिफाइज एंड रिस्टोर्स ऑल्सो पानी शुद्धिकरण भी करता है और स्थिति को सामान्य भी करता है प्राणी के अंदर में ऊर्जा भी है सो हमको समझना चाहिए जब हम पानी पीते भी हम तब भी ऊर्जा मिलता है लेकिन सही तरीके से पीना है विल टॉक अबाउट इट व्हेन यू ड्रिंक वाटर आल्सो यू गेट एनर्जी एंड यू हैव टू नो हाउ टू टेक एनर्जी फ्रॉम दैट वाटर बाई प्रॉपर ड्रिंकिंग ऑफ वाटर विल कम टू इट
The one of the earliest indications of energy is there for Krillian photography, not very standardized, but it is there. And GDV image is there, gas discharge vaporization. And these things have come from Krillian photography, has come from Krillian and his wife, Valentina, in 1937. Krillian aur unke bibi se aaya hai, Valentina se. 1937 mein Krillian photography, GDV camera, ye wala recent hai. Ye gas discharge vaporization tech se ऊर्जा का पता लग सकता है, इससे हम अंदाजा लगा सकते हैं कुछ हद तक. इसको भी स्टैंडर्ड करना अभी बाकी है. इसको मुश्किल है स्टैंडर्ड करना, आसान नहीं है, लेकिन एटलीस्ट इंडिकेशन है एनर्जी बॉडी का क्या हो रहा है. क्वांटिटेटिवली नहीं पता है तो क्वालिटेटिवली कैन एटलीस्ट सी, एंड टू सर्टन एक्सटेंट क्वांटिटेटिवली उसको क्वालिटी के हिसाब से देख सकते हैं, क्वांटिटी के हिसाब से सकते हैं, लेकिन संपूर्ण रूप से स्टैंडर्डाइज नहीं है. फिर भी देखिए यहाँ पे एक जीडीवी एमएच है, एक 10-12 हीलिंग के बाद में ये कैसा हुआ है और उनके अंदर में परिवर्तन आया और आभा मंडल में परिवर्तन है. अब कितना एग्जैक्टली परिवर्तन, इसको मेजर करना उतना आसान नहीं है, लेकिन देख सकते हैं आप, यू कैन क्लियर एस्टिमेशन दैट. एंड फिजिकली ऑल्सो इम्प्रूव हो गए, ही हैज इम्प्रूव दिस पर्सन, दिस डॉक्यूमेंटेशन वॉज देयर पिक्ड अप आर अराउंड द बॉडी इज इंटरपोलेशन ऑफ दिस energies from the fingers. Finger energy को interpolate करके ऐसा आभा मंडल बनाया उन्होंने. Basis of healing क्या है? Healing का क्या सिद्धांत है? क्या मूल है? आप देखिए यहाँ पे खेत में पानी चाहिए तो पानी का पंप चाहिए और पानी के जरिए फ्लो करने के लिए पाइपलाइन चाहिए, चैनल चाहिए. If you want water in the field, you need water pump. If you accept there is requirement of water in the field, water, how water comes in the field? By pump and pipelines and channels. So if you, in the same fashion, very simply, law of correspondence. If you want to understand deeper inner truths, you have to understand law of correspondence. Jaise upar, vaise niche, vaise upar, as below, so above, as above, so below. Ye siddhantu samjhiye, correspondence. Ye idhar aisa ho sakta hai, to udhar bhi aisa ho sakta hai. Isko samjhiye. To agar pani chahiye, पानी मेंटेन करने के लिए, बरकरार रखने के लिए पानी के पंप और पाइपलाइन चैनल चाहिए. इसी तरह ऊर्जा शरीर अगर है, ऊर्जा को बनाए रखने के लिए हमको ऊर्जा पंप, ऊर्जा पाइपलाइन और ऊर्जा पाइपलाइन चाहिए. इफ यू नीड, इफ यू एक्सेप्ट दैट देयर इज एनर्जी एंड हाउ टू मेंटेन एनर्जी, लाइक वाटर इज टू मेंटेन बाय वाटर पंप्स एंड पाइपलाइंस एंड चैनल्स, सेम वे एनर्जी इज टू मेंटेन बाय एनर्जी पंप्स, energy pipelines and energy channels, not seen. Sukshma, subtle. Those who have intellectual ability, sensitized people can see it or feel it. जो लोग थोड़ा सा संवेदनशील बड़ा हुआ है, थोड़ा सूक्ष्मदर्शी है, वो देख भी सकते हैं और महसूस भी कर सकते हैं. हम लोग महसूस नहीं कर सकते, इसका मतलब वो है नहीं, ऐसा नहीं, वो है नहीं है. अगर ऊर्जा शरीर है, ऊर्जा पंप है, पाइपलाइन है, ये सनातन ज्ञान है. It's an ancient knowledge. So if you look at it, this knowledge is there always. These are known as chakras, energy pumps. Energy pump ko chakram bola gaya hai. Aur pipeline ko bolenge nadi, meridian. The pipelines are meridians. And in our body, various systems, physical to emotional to mental, we have not one body. We have three bodies, three loknath, three worlds. Of your manifestation, Tripureshwari, Bhuvaneshwari, three mother of three bodies. We have a physical electric body, emotional body, mental body, and even higher bodies. Panchakoshas, we say in Sanatana, we talk about Panchakoshas. What is this? You have to understand there are chakras which connect you to into energy body through other higher bodies, like your emotional body, your mental body, and to your spiritual kosha. Yeah? So we have Annamaya Kosha, Pranamaya Kosha, the physical one. You have Kama Kosha, the emotional body. We have Manamaya Kosha, our mental body. Then we have Vijnanamaya Kosha, higher mental body. Then we have Anandamaya Kosha, the bliss body. What is the beauty of these five bodies is that you can at least connect up to these five bodies using your energy centers, which are there along with your energy body. And they connect to your glands at the physical level.
When these chakras are developed, you connect to these five planes and you get union with the higher, getting into Buddhika, the Sahasrara or crown, Brahma chakra. So these ancient words only, Ajna chakra, Brahma chakra, Mooladhara chakra, basic chakra, crown, heart, Anahata chakra, all these things are known. So our higher emotion is connected with Anahata chakra, at least you know it. Look at the front heart, one chakra is there, which is shown little big. If you maintain that big, then your immune system is very high because thymus gland is there. This one is the chakra of higher emotion. You experience peace automatically. So how to maintain the heart chakra bigger is one of the important things. Then only can the crown chakra be maintained. Sahasrara, center for divine love. अगर अना चक्र बड़ा रखेंगे शांत महसूस होगा कैसे उसको बड़ा रखेंगे उसके बारे में बात करेंगे. एक सहस्रार है ये जब खुलेगा तभी तो कनेक्शन होगा आनंदमय कोश को. पहले हमारे अंदर में शांति आया फिर आनंदमय कोश जा सकते हैं. फर्स्ट वी फर्स्ट ओपन अप आवर हार्ट देन यू कैन गो टू ग्राउंड सम मेडिटेशन एंड फॉरगिवनेस एंड ऑल दिस टेक्निक्स वी टेक यू देयर वी विल टॉक अबाउट इट. एटलीस्ट अंडरस्टैंड दैट यू हैव दिस हार्ट एंड ग्राउंड अनाहत एंड सहस्रार और ब्रह्मचक्र. Understand that, and then understand this one thing called Ajna is connected with the higher mental, the will aspect. So love aspect is heart, will aspect is Ajna, and divine aspect is crown, and rest all is other chakras are there connected to the energy body, prana, and all those things. So when these are developed, you get flow of energy into all these things, and you get balance, and you maintain your balance. Now, very importantly, please understand here itself. That what we call psychosomatic ailment, which is ailment caused by psycho, thinking and feeling, soma, body, affecting the body. How can only treating the body will treat all those ailments? 95% of our ailments are asthma or arthritis or BP or heart block or other tumors, cancers, ulcers, all these things are psychosomatic ailments. And only addressing soma, the body, you cannot handle it. So you have to handle the psycho part, thinking and feeling. And you have to address the कारण cause. अगर आपका 90% से ज्यादा बीमारियां सोच और भावना से जुड़े हुए हैं, साइको एलिमेंट्स है, अस्थमा या हार्ट प्रॉब्लम या बीपी या आर्थराइटिस या अल्सर और ट्यूमर इत्यादि, तो हमको सिर्फ भौतिक शरीर को ठीक करके कैसा ठीक होगा. अपना भावना और विचारों को संतुलन में लाना है, उसके बाद में कारण को जानना है, और उसके बाद में कुछ आध्यात्मिक कनेक्शन लेके कुछ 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 करना है. हम किस मकसद के लिए धरती पे आए, वी हैव रियली कनेक्ट टू द डिवाइन एंड सी व्हाट फॉर वी हैव कम. बट बिफोर दैट योर बॉडी शुड बी फिट, योर इमोशन मस्ट बी बैलेंस, योर मेंटल क्लैरिटी मस्ट बी देयर. इफ यू वांट टू रियली डू एनीथिंग कनेक्टेड विद योगा और यूनियन विद द हायर, व्हाट इज योगा? योगा इज यूनियन ऑफ द इनकार्नेट सोल विद द हायर सोल. And union of higher soul with the Paramatma, and union of Paramatma with the Parabrahman. There are many stages of yoga. Yoga is not just a physical asana. One asana is one step of yoga. Pranayama is another step. There are many steps. Ashtanga yoga consists of all these steps. You have to follow some do's and don'ts, yama niyama. You have to do some purification and withdraw from lower pratyahara. Then you have to develop focus. This is ajna. Then you have to develop high level of awareness, heart and crown, dhyana. And when you get into higher dhyana, then you will get into union. That is samadhi. So with panchakoshas, you can go to the samadhi state, which Patanjali said, Ashtanga Yoga. In Yoga Pranavidya, you not only heal, but you address the causes. You strengthen the immune system. Unless your physical body is fit, how can you do your union with the higher? Lot of people limit yoga, but exercise is very important. Of course, asana is very important. Everything is steps towards yoga. Your body is not fit, what meditation you can do. Your ability, endurance to sit down and listen itself is not there. One meditation you can do. Many people. आप समझ लीजिए योगा का मतलब यूनियन है. जब आपका सहस्रार खुल गया, हार्ट खुल गया, आपका ये अष्टांग योगा में आप लोगों के पास में यमा नियमा है, तो क्या करना है क्या नहीं करना है, उसके बाद में अपना आसना है, प्राणायाम है, ये जरूरी है ताकि हम शुद्ध है, तैयार है, और तभी तो हम कुछ कर सकते हैं आगे. धारणा है, अजना धारणा है, फोकस और अवेयरनेस है, मेडिटेशन, ध्यान, हार्ट एंड क्राउन से जुड़ा हुआ है. जब वो ध्यान आगे सफल होते हैं तो आपको बुद्ध क्षेत्र में जाएंगे, क्राउन ओपन होगा तो एकत्व होगा, तो यूनियन हो गया. धारणा, ध्यान एंड नेक्स्ट लीड टू समाधि, वननेस. दिस इज अष्टांग योगा. वेरी सिंपल, इट इज नॉट वेरी कॉम्प्लिकेटेड. ऑल दिस थिंग इज पॉसिबल फ्रॉम योर एनर्जी बॉडी. दैट्स द ब्यूटी ऑफ इट. एंड ऑल द अफेक्ट्स विच आर देयर कमिंग फ्रॉम ऑल दिस प्लेन्स विल अफेक्ट द एनर्जी बॉडी. सो बाय हीलिंग द एनर्जी बॉडी, यू हील द फिजिकल बॉडी इन मेनी वेज.
Very simple. And the most important service on the earth, as for our understanding, as of today, is to heal. You will give a chance for somebody to go in a right direction. You get divine guidance. The moment anybody connects to the crown by healing, when we heal or do meditation or do forgiveness or move forward, you get divinely guided. Automatically, you go in the right direction. You set right slowly, if not immediately. लोगों का उपचार करने सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण अच्छा काम दुनिया में है क्या है? उपचार करना है. किसी व्यक्ति को अपने को रास्ते में सही रास्ते में जाने का मौका देना है. उनको खुद पता है जब कनेक्शन होगा क्या करना है. उनको नहीं बताने का क्या करना है. वी डोंट हैव टू टेल एनीबॉडी व्हाट यू शुड डू, व्हाट यू शुड डू इन दिस सिचुएशन, दैट सिचुएशन. यू कनेक्ट देम, दे गेट डिवाइन गाइडेंस. वी आर ऑल कनेक्टेड टू द डिवाइन. फर्स्ट ऑफ ऑल अंडरस्टैंड दैट वी आर द सोल विद बॉडी इज नॉट अदरवाइज. पहले समझो कि हम आत्मा है, हमारे साथ में ये शरीरों में आए हैं, ये अशाश्वत है, हम तो शाश्वत वाले हैं. ऑल दिस व्हीकल्स आर ट्रांसेंडेंट बट वी आर परमानेंट इटर्नल. व्हाई वी आर कमिंग दिस? सो दिस टाइम ऑन द इन द बॉडी इज वेरी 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 प्रीशियस बिकॉज इट्स ए वेरी लिमिटेड टाइम. वी आर कम फॉर द प्लानिटरी स्पिरिचुअल एवोल्यूशन एंड द प्रोसेस योर सोल इवॉल्व्स. हम आए किस लिए कि ये धरती का आध्यात्मिक उद्धार के लिए आया है. इस दौरान हमारा आत्मा का उद्धार होता है, इसलिए आया. और ये समय सीमित है, उदास होने का कहीं समय टाइम ही नहीं है. खुदगर्ज है लोग जो उदास है, समय को बर्बाद कर रहे हैं. और सबसे बुरा कर्म है, आप उदास है तो बाकी लोगों को आपका आपसे प्रभावित हो रहे हैं, उनका उनको भी तकलीफ पहुंचा रहे हैं, तो और बड़ा कर्म नकारात्मक कर्म है. एक तो टाइम बर्बाद किए हैं, दूसरा खुदगर्ज है, तीसरा आपका उदासी के कारण बाकी लोगों को प्रभावित हो रहा है. इसका मतलब उदास है तो आप नकारात्मक कर्म बना रहे हैं. आप कुछ भी नहीं कर रहे, उदास है काफी है, नकारात्मक कर्म बनेगा. आप कुछ भी नहीं कर रहे हैं, उत्साह है तो आप अच्छा कर्म बना रहे हैं, क्योंकि आपके द्वारा दूसरों को कुछ फायदा हो रहा है. इफ यू आर सैड दैट मीन्स यू हैव टाइम टू बी सैड. You are wasting time. You generate negative karma. Not only that, you are affecting all others around you. And that also causes negative karma. Simply, I am not doing anything, but you are sad. You are causing all the negative karma yourself. Simply, you are enthusiastic. You are generating good karma. Simply smile. You maintain your heart big. At least, there are other techniques, of course. Sirf muskurao, to aapka heart khul jayega, aapka fayda hoga. Aapka immune system badhega. अब ये जो सिचुएशंस होते हैं, जब दुनिया में लोग वैसे उदास हो जाते हैं, डर लग जाता है, तो वो लोग आधा मर गए ऑलरेडी. लोग अलग हो गए, क्वारंटीन हो गए, उदास हो गए. इसलिए बहुत जरूरी है कि उन लोगों को कुछ ऐसा प्रैक्टिसेस करें जिससे उनका उत्साह को बनाए के रखे, उनका लक्ष्य के तरफ ध्यान रहे, समय का सही इस्तेमाल करें. सो पीपल आर ऑलरेडी हाफ डेड बाई फियर, डाउट एंड इनसिक्योरिटीज. सो दे हैव टू बी लिफ्टेड अप. इट इज रिक्वायर्ड दैट दे डू सर्टेन साधना सो दैट दे मेंटेन देयर एंथुसियाज्म, दे फोकस टुवर्ड्स द राइट डायरेक्शन एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम. एंड इट कैन बी डन इन एक्टिविटी लाइक दिस ग्रुप लाइव सेशंस. समझने की बात है, यू हैव टू अंडरस्टैंड दैट्स ऑल. इफ यू कैन मेंटेन ऑल दिस चक्रस पैटर्न्स, no, you don't think that only panchakoshas, there is nothing beyond that. There is atmic kosha, then there is paramatmic level and all those things. Don't think that this five koshas ends, but the question is, with your energy body, you can go up to your aspect of second aspect of the soul, the buddhi, atma, buddhi, manas. The higher manas aspect is ajna, and buddhi aspect is your sahasrara crown. You can reach these two aspects of the higher nature by your energy body. That's why energy body knowledge and understanding pranavidya is extremely important. Then you can utilize it. हम ये चक्र जो ऊर्जा शरीर में, इसको लेके हम पंचकोश में, पंचकोश तक जाता है आत्मा बुद्धि मनस बुद्धि तक पहुंच सकते हैं. और वहां पहुंच सकते तो हमारा समाधि हो सकता है एक लेवल का. उसके ऊपर में भी कोश है, आत्मिक कोश है, उसके परमात्मा का भी कोश है और भी है. लेकिन ये ऊर्जा शरीर से वहां तक पहुंच सकते हैं, यही बहुत है. अगर वहां तक पहुंच गए, संपूर्ण रूप से इसका इस्तेमाल किए, तो आप परमहंस तक बन सकते हैं. उसके आगे बनना तो फिर उसके आगे भी डेवलपमेंट है. By going up to the level of deep samadhi, aligning with the crown, your lower and higher aligning, you can reach up to the state of arhat or paramahamsa. And beyond that, of course, there are layers. There are koshas. Please understand this knowledge of these 11 chakras and then making them balanced. You can maintain a physical, etheric, emotional balance, mental clarity and
focus on right direction and connected to the divine, this crown chakra, when activated and maintained, you experience deeper inner peace. That's the real peace, divine bliss, divine oneness. You get divine guidance, divine protection, divine help. You can be purified, healed. Your obstacle inside can be removed. Your weaknesses can be removed. Your obstacle outside can be removed. अगर आप ये चक्राओं को संतुलन करके साथ साथ खोल के रख सकते हैं, वहां पे अंतर शांति मिलेगा, ऐसा हमेशा रहेगा शांति, परमानंद मिलेगा, दिव्य एकत्व महसूस होगा, आपको दिव्य मार्गदर्शन मिलेगा, रक्षा मिलेगा, आपके अंदर में जो बाधा है अंदर और बाहर निकाल दिया जा सकता है। अगर आप ये संसार में जाने के बाद में, जिसको हम बोलते हैं शरणागति, संभव है। आफ्टर गोइंग इन टू द क्राउन, इट इज पॉसिबल एज ए सोल, एज आत्मा, यू कैन सरेंडर टू द हायर, टू द गुरु, टू द डिवाइन। आप गुरु, आप परम गुरु या परंपरा में आप अपना सरेंडर कर सकते हैं। मतलब आपका अंदर का जो रेसिस्टेंस है, संवेदनशीलता बढ़ जाएगा, नम्रता बढ़ जाएगा। व्हेन यू सरेंडर, यू आर बिकम सुपर रिसेप्टिव एंड कंडक्टिव एंड यू बी वेरी हम्बल। यू हैव टू कम अप टू दैट लेवल बाय वेरियस मेथड्स एंड मेंटेन देयर। वी ऑल इन अवर प्रैक्टिसेस कम अप टू दैट लेवल। एवरी डे यू गो देयर स्लोली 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 स्लोली, your ability to be there increases, increases. One day you maintain yourself there, your consciousness there, then you achieve the union, samadhi. Har roz hum practice karke wahan tak jate hain, shanti aur paramanand mehsoos karte hain. Aise karte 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 ek samay aayega, hum hamesha wo mehsoos karne lagenge, hamesha hum sahasrar chakra ko bada karke rakhenge, wahi samadhi ka sthiti aur nahi hai. This is the state. Ye immune system bahut choti baat hai. The strengthening immune system, very small thing, but very, very important thing. Without that, you cannot do anything. ये रोग को रोकने का ताकत तो बहुत छोटी मामूली बात है, ये initial steps में है, अंत में तो योगा मतलब वही है। हम लोग यही नीचे ही फंस गए। थोड़ा दिमाग का इस्तेमाल करो, विवेकता का इस्तेमाल करो। ये throat है ना, सोचने का या center है, इसको थोड़ा सा develop करना है, थोड़ा सा विवेकता develop करना है। We have to develop discernment. This two chakra is connected with discernment. So all the chakras have purpose. Okay, we will use heart, crown, and ajna to regulate lower thinking, lower feeling, and come to this connection by various methods. And strengthen the energy body. Maybe there is some center called spleen. It is connected with the energy body. Is spleen chakra energy body sambandhit hai. Baki sare chakra apna alag alag system ke liye kaam aata hai. जैसे नाभि चक्र है, हम लोग जो खाने खाते हैं उसको हजम करने के बाद ग्रहण करने के लिए बहुत काम आता है, हजम करने में काम आता है। लाइक नेवल चक्र, इट हेल्प्स इन डाइजेशन एंड असिमिलेशन। ओके, एंड योर फिजिकल स्ट्रेंथ, फिजिकल बॉडी इज कनेक्टेड विद मूल आधार, बेसिक मूल आधार है ना। सो देयर आर अदर सेंटर्स, क्रिएटिव, लोअर एंड हायर क्रिएटिव, यू कैन अंडरस्टैंड योग प्राण विद्या on all the chakras in a class for at a level one itself in 2 days time, and you can use them and you can heal, you can learn heal. And if you learn up to level two, you understand using of very specific energies for specific purpose of cleansing, energizing. And if you learn yoga pranayama the level 3, you will be able to handle psychological and relationship and other psychotic conditions. आप योग उपरांत लेवल वन सीखेंगे तो ये सब सीखेंगे, और इसको कैसा शुद्धिकरण करके ऊर्जित किया जा सकता सीखेंगे, उपचार सीखेंगे, और उसके आगे आप लेवल 2 सीखेंगे तो अलग अलग शुद्धिकरण ऊर्जित करने के लिए क्या क्या कॉम्बिनेशन ऑफ ऊर्जा कलर यूज करेंगे। कलर प्राण नॉलेज विल देयर इन लेवल 2, एंड इन लेवल 3 में आएंगे आप मानसिक असंतुलन और साइकोसोमेटिज्म और रिलेशनशिप, ये सब चीजों के लिए आप उपचार करना सीख जाएंगे। बहुत आसान है, दो दिन एक दिन, पांच दिन में सीख सकते हैं। ऑनलाइन क्लासेस भी चल रहा है, ऑनलाइन क्लासेस गोइंग, कनेक्ट टू एनीवन हु इज नोन टू यू। इफ यू हैव ऑलरेडी लर्न बेटर हील, एंड देन ओनली बाय हीलिंग योर स्ट्रेंथ इंक्रीजेस, यू बिकम चैनल। आप माध्यम बनेंगे तो आपका उद्धार होगा। सीखना काफी नहीं है, आप एक्सरसाइज के लिए डंबल खरीद के लाए, लेकिन उससे आपका मसल नहीं बढ़ता है, एक्सरसाइज करना पड़ता है। You buy dumbbells, how to use dumbbells, you know it, but if you don't use it, your muscles will not develop. If you have learned healing, you have to heal so that you become a good healer and your capacity increases, like exercise. Ye wala simple Faraday law of induction dekhiye, one important, very simple thing. If you understand this, many things will be done. You see, without touch, energy goes from one coil to other coil. Bina chue, ek coil se dusra coil mein urja jata hai.
अब ये ऐसा चीज जिसको जिसमें जान नहीं है समझते हैं, इसमें भी जान है लेकिन जान नहीं है समझते, उसको ये कर सकता है। हम जान है, हम लोग सबसे डेवलप्ड भौतिक जीव शरीर में आए हुए जीव है धरती में, और हमारे बीच में क्यों नहीं हो सकता है एक दूसरे से ऊर्जा। इसी को सत्संग बोलता है, राइट एसोसिएशन बोलता है, सही लोगों के साथ जुड़ना बोलता है, तो ऊर्जा एक्सचेंज होगा एक दूसरे का, और सही लोगों के साथ रहो तो सही ऊर्जा एक्सचेंज होगा। या यू विल बी नोन बाय द पीपल विथ हुम यू मूव अराउंड, टू थ्री पीपल, बिकॉज ऑफ द एनर्जी, व्हाट यू डू, व्हाट यू थिंक, व्हाट यू फील, यू विल बी नोन बाय दैट। एंड सत्संग इज अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग। सो इफ यू आर इन विथ पीपल अमंग विद सर्टन traits, certain preferences, so when you mix with them people, such preferences will improve. Satsang means good people, association good people, noble people. So satsang sangam sharanam gachami, Buddha bola hai. So you, if you send the energy, it will go to other energy without touch. हम लोग इतना बात करते हैं, इतना सारा हम लोग मूवी भी देखे हुए हैं, एक्चुअली जो इसको जो बोलते हैं प्यार, प्यार बिना टच तो होता है, what we call love, it happens without touch only. And we are suspecting it that we will not affect others, we definitely affect others. So healing, if you are a very healthy person, you can be a channel for healing. So this coil is giving energy to that coil and the lamp is glowing, your lamp is glowing, you make other lamp glow. You are not using your energy, actually you are receiving energy. Aap apna energy ka istamal nahi kar rahe, aap energy receive kar rahe hai, aur energy pradan kar rahe hai. Channel for healing, remember karo, aap healer hai toh healing ka madhyam hai. Remember, if you are a healer, you are channel for healing. That's all. This one makes you understand. So you can receive energy and give energy. You don't have to lose energy. In the process, your energy body increases. You get benefited. On the contrary, people think that by healing, you may get affected. No, you will be affected positively. Log sochte hain ki main healing karunga to main prabhavit hunga. No, prabhavit hunga sakaratmak tarike se. Aur aap achha karma bhi banaye hain, dene mein nahi de paana. Hum is system mein kyon aaye? Humko migraine tha 30 साल, और इस सिस्टम आने के बाद सोचे कि माइग्रेन जब आएगा हम हील करेंगे एनर्जी बॉडी को, लेकिन हम इस दौरान हीलिंग सीखे तो लोगों को हीलिंग करने लगे, एक समय पता लगा माइग्रेन आया ही नहीं है, देने में नहीं तय पाना, दूसरों को हीलिंग करने में हम हील हो गए। उसके बाद सोचे कि मैं क्या कर रहा हूँ, ये 30 साल से हमारा जो ठीक नहीं हो रहा था, एक साल में हो गया है बिना हीलिंग किए, बिना खुद को हील करे, दूसरों को हील करके ऐसा हो गया, तो मैं बोले इसको प्रोपगेट करते हैं। आई वॉज माइग्रेन पेशेंट फॉर 30 ईयर्स and could not come out of it fully. It used to come 2-3 times every year. And I learned the energy healing so that I can heal myself when the migraine comes. And meanwhile, since I have learned, I was helping others and healing others. Meanwhile, after 1 year, I realized, in fact, my wife realized that I had not got migraine for 1 year. I suddenly realized without healing myself, by healing others, I got healed. It's in giving you receive, I have understood deeply. And healing is one of the important things. When you heal others, you get healed also. You want to be healed, you learn better, you want to really have a deep knowledge. You must understand that you have to share knowledge. आपको ज़्यादा ज्ञान चाहिए तो ज्ञान को जो तैयार है उनको, जो ready है उसको दो। People are ready and willing. People are ready and willing because they are frustrated. They must understand very simple things. Life and soul and all these things are extremely simple. We are complicated it. ये सब चीज है, जीवन और ये आत्मा और ये यूनियन बहुत ही सरल चीज है, उसको हमने कॉम्प्लिकेट करके रखा है। और ये वाला बताते हैं, हमारा आभामंडल है तो धरती का भी आभामंडल है, ये देखो। अच्छा, हमारा आभामंडल धरती के साथ जुड़ा हुआ है, और ये वाला दिखाई दे रहा है इधर में, बहुत ही छोटा है। जैसे हमारा शरीर में एक बैक्टीरिया ऐसा है, टच है स्मॉल है, और लेकिन ये एनर्जी बॉडी हमारा महत्वपूर्ण है। अगर हम इस एनर्जी बॉडी को उद्धार करते हैं तो धरती का एनर्जी बॉडी में थोड़ा उद्धार होगा। अब सब लोगों का एनर्जी बॉडी उद्धार होगा तो धरती उद्धार होगा। ये नेचुरल कैलामिटी, ये सब जो हिंसा हो रहा है, मैनमेड कैलामिटी नहीं होगा। इफ एवरी पर्सन एनर्जी बॉडी बिकम्स क्लीन एंड अर्थ एनर्जी बॉडी बिकम क्लीन, देर विल बी नो नेचुरल कैलामिटी एंड नो मैनमेड कैलामिटी। सो यू हैव टू अंडरस्टैंड दिस वेरी क्लियरली। And you see this, we are all connected through this energy body. Like mobile network, we can connect to anybody. With this also, you can connect to anyone. And energy follows thought. So distant healing is possible at this point of time. This is what is the divine teaching, human heritage available to every one of us. And we are ready to heal anybody who is affected, especially presently whoever is infected. We are ready.
Only thing that we have to be contacted, and then we have to give them feedback every day. We will do accordingly. We'll help. And we have already helped many people. बहुत लोगों को हमने already मदद कर चुके हैं healing के लिए. तो ये वाला समझिए, कहीं से भी बैठ के सक्सेस, हम दूर से बैठ के अब एक्सचेंज कर रहे हैं इन्फॉर्मेशन, दूसरे के वार्तालाप होता है, मोबाइल से कनेक्टिविटी होता है. क्यों हम एक दूसरे का विचार के हिसाब से दूसरों को मदद नहीं कर सकते बैठ के? कर सकता है, थोड़ा सा हमारा वो आप मॉमेंटल ठीक होना चाहिए, उद्देश्य सही होना चाहिए, हो सकता है. एनर्जी फॉलोज थॉट. सो बेसिस ऑफ हीलिंग क्या है यहाँ पे समझो कि हमारा शरीर के पास में अपने आप को ठीक करने का ताकत है. इस ताकत को हम बढ़ा दे सकते हैं जब ऊर्जा को बड़ा करते हैं. What is the basis of healing? You have already ability to heal itself. Body heals itself. Understand this? And by increasing the energy, you accelerate the healing process by various methods. If somebody is not able to maintain his own energy by various techniques, then somebody can heal. जब खुद अपना ऊर्जा मंडल को बनाए रखने का स्थिति में नहीं है, बीमार ज्यादा है, तो दूसरे लोग उसको मदद कर सकते हैं, साथ साथ उसको भी क्षमता दे सकते हैं कि अब अपना अपने करो. योग प्राणायाम में हम हर पेशेंट को एम्पावर करते हैं टू हैंडल देमसेल्फ, अपने आप को ठीक रखने के लिए एम्पावर करते हैं. इन योग प्राणायाम वी एम्पावर एवरीबॉडी टू हैंडल देमसेल्फ, वी हैंडल हेल्प देम, देन लेटर दे मस्ट हेल्प देमसेल्फ इन जनरल, अनलेस दे आर चिल्ड्रन एंड वेरी ओल्ड पीपल. छोटे बच्चे और बहुत बड़े लोग, शायद मदद उनको चाहिए जो गंभीर रूप से प्रभावित है, उनको मदद चाहिए. उसके बाद में उनको अपने आप मेंटेन करना चाहिए. सो पीपल हैव टू मेंटेन देमसेल्फ. So understand this healing methodology, prevention, YPB integrated. So if you are affected also, you use these techniques. Because why use the word for prevention? We say exercise. Somebody who is in bed may not be able to do exercise. Maybe he can do breathing. Ek to kar sakta hai. Maybe he can do forgiveness. And somebody on ventilator or something, he may not be eating any food. Then we cannot say fruit diet. But as a prevention, as they improve, they can get into these right habits. Integrated means at one what all ways you can improve, we should use all the ways. क्या क्या तरीके से हम ठीक हो सकते हैं, उस सब तरीकों को अपना के हम ठीक करना चाहिए. अगर 10 तरीके से ठीक हो सकते हैं, क्यों एक ही तरीका या दो तरीका अपनाया? If 10 ways we can heal, why we should only do one or two ways? Physically also you have to handle, of course. So what we are telling physical science is not even handling the physical level correctly. जो भौतिक साइंस है वो physical level पे भी सही handle नहीं कर रहा है. What is handling at physical level? Exercise, breathing, diet, three things. That also is not all right. भौतिक स्तर पर handle करना का मतलब क्या है? Exercise है, ये श्वास क्रिया है, और सही food, सही खाना खाना चाहिए. ये तीन चीज भी प्रभावित करता है हमारे भावनाओं को और विचारों को. Even these three things affect your feeling and thinking and higher. And we have to specifically do something regarding your emotional mind. और हमारा भावना और विचारों के बारे में और कुछ स्पेसिफिकली ठोस कदम उठाना चाहिए. सो YPB टेक्निक्स में क्या है? फिजिकल एक्सरसाइज. इसमें क्या क्या है? हमारा ये सुपरवेनासना है जो संतुलन लाता है ब्रेन में. आई एक्सरसाइज है, सिंपल है, 2-3 मिनट का एक्सरसाइज है सब. और सिंपल एक्सरसाइज फॉर ऑल जॉइंट्स, हर जॉइंट्स के लिए एक्सरसाइज, जो कर सकते करें. ये सिंपल एक्सरसाइज पहले करें, कुछ लोग कुछ एक आधा नहीं कर सकते तो ना करें, चलते चलते करेंगे. Some people may not be do some exercises. Some may they not do it. They cannot do full exercise. They can do half exercise. Like you cannot squat down. You can do half. जैसे आप उठक बैठक नहीं कर सकते तो आधा करें. लेकिन बाकी चीज तो कर सकते, करो. Simple है. हर joint में exercise होना चाहिए. Every joint must be exercise. Additional exercise for lungs and chest region by Yogi Ramacharya. We have given additional exercise from Yogi Ramacharya 1903 में इन्होंने दिखाया है. हम इसको स्टडी किया है, इम्प्लीमेंट किया है, यूज किया है, सब लोगों का लंग्स का कैपेसिटी बढ़ाया है. ये हुआ फिजिकल लेवल में. एंड ये फिजिकल एक्सरसाइज क्या करेगा? ब्लड सर्कुलेशन इंप्रूव करता है एंड इंप्रूव ब्रीदिंग. देन इट मेक्स यू डिजॉल्व सम ऑफ द थिंग्स इन द इन योर आर्टरीज एंड वेन्स. हमारा नाड़ियों में जो कुछ फंसा हुआ है तो निकल जाएगा एक्सरसाइज से. तो ये सबको पता है इसके बारे में, मैं ज्यादा नहीं बात करूंगा. आप लिटरेचर अवेलेबल है, देख लीजिएगा बहुत. ये सुपरवेनासना, ये देखिए आकुप्रेशर आकुपंक्चर के हिसाब से देखें तो हमारा ये मेरिडियंस नाड़ियों का हिसाब से अगर ये कान के पास में टच करेंगे तो हेड एरिया एक्टिवेट होता है. बेस्ड ऑन दिस आकुप्रेशर आकुपंक्चर, इफ यू प्रेस योर ईयर लोब्स, योर ब्रेन गेट्स एक्टिवेटेड. So there's a wiring left brain, right brain, balance them, intuitive brain, logical brain.
अब ब्रेन अफेक्ट होता है तो हम सोचने वाला जो लॉजिकल ब्रेन है और जो बुद्धि मत्ता का ब्रेन है, दोनों है। लेफ्ट ब्रेन ये लॉजिकल ब्रेन है, राइट ब्रेन बुद्धिमत्ता का ब्रेन है, इंट्यूशन ब्रेन है। लेफ्ट ब्रेन इज लॉजिकल, राइट ब्रेन इज इंट्यूटिव। एनीवे व्हाट एवर इट इज, बोथ मस्ट बी बैलेंस्ड एंड स्ट्रेंथ एंड, ये दोनों को बैलेंस ही नहीं, उनका ताकत बढ़ाना है। तो अभी लोगों का एकाग्रता बढ़ाने के लिए, कोई फोकस बढ़ाने के लिए, बच्चों में पढ़ाई बढ़ाने के लिए, शरीर को ताकत बढ़ाने के लिए ये सुपर विनाशन जरूरी है। इवन फिजिकल स्ट्रेंथ कम्स, सो इफ यू होल्ड योर लेफ्ट ईयर, योर राइट ब्रेन गेट्स एक्टिवेटेड। यू होल्ड योर राइट ईयर, लेफ्ट ब्रेन एक्टिवेटेड, बोथ होल्ड ईयर्स यू होल्ड, द ब्रेन गेट एक्टिवेटेड एंड बैलेंस्ड। एंड इफ यू रिमूव होल्डिंग ऑफ द ईयर्स, इट विल गो ऑफ। बट इफ यू डू अप एंड डाउन सिटअप्स फॉर 14 टाइम्स, दिस एक्टिवेशन रिमेन्स फॉर वन डे। आप 14 बार उठक बैठक करेंगे एक्टिवेशन हाथ निकालने के बाद भी एक दिन कर रहेगा, तो डेली प्रैक्टिस करो तो आपका उद्धार होगा, बच्चों का उद्धार होगा, बूढ़ों का जो बुलक्कड़नेस होता है, सेनिलिटी होता है, कम हो सकता है। द एल्डरली पीपल हु स्टार्ट हैविंग लॉस ऑफ मेमोरी एंड सम काइंड ऑफ सेनिलिटी, इफ दे रेगुलरली प्रैक्टिस दिस, दे गेट स्ट्रेंथन्ड एंड दैट मीन्स इट इज फॉर एवरीवन। ये सब लोगों के लिए है। सिर्फ 2-3 मिनट लगता है इसको। क्या करना, पूरब की तरफ देखना है, जीभ ताले में रखना है, कनेक्टिंग टू पायलट, फेस ईस्ट, एज यू इनहेल स्क्वाट सिट डाउन, पूरा नहीं कर सकते आधा करो सांस लेते हुए, और सांस होते ऊपर करो, खड़े हो जाओ, जीभ ताले में है, सिर्फ 5 स्टेप है, जस्ट 3 मिनट 14 बार करो। अब कराएंगे थोड़ी देर के बाद में, ये सुपर विनाशन। इससे ताकत भी बढ़ता है, संतुलन भी आता है, और लेफ्ट एंड राइट ब्रेन बैलेंस होता है। अल्फा स्टेट जो काम स्टेट है, उस स्टेट में आ सकता है। यू कैन कम इन टू अल्फा स्टेट, द काम स्टेट। सो देर आर मेनी एक्सपेरिमेंट्स डन ऑलरेडी, डॉक्यूमेंटेशन इज देर ऑन दिस, यू कैन लुक इन टू नेट ऑल्सो, यू विल फाइंड। एंड दिस इज वेरी एंसेंट टेक्निक, इट हैज टू बी डन प्रॉपरली, वेरी सिंपल। मेनी पीपल ट्राई टू डू इट बट नॉट प्रॉपरली। इट स्ट्रेंथन्स द बॉडी ऑल्सो। एंड लेट अस गो टू नेक्स्ट, अदर फिजिकल एक्सरसाइज वी विल डू इट नाउ। वेरी इंपॉर्टेंट, प्लीज पे अटेंशन। Our life starts with breathing, ends with breathing. If this activity done properly, everything changes. Period. हमारा जीवन शुरू होता है सांस का प्रक्रिया से, और अंत होता है सांस प्रक्रिया बंद होता है। इस दौरान इस प्रक्रिया को हम सही तरीके से करें तो सब कुछ परिवर्तित होता है। ये वाला चीज को आप समझेंगे, बहुत ही सिंपल है। 5-6 मिनट सही ब्रीदिंग करेंगे 3 बार दिन में, और उसके साथ में अगर थोड़ा एक्सरसाइज जुड़ेंगे और अच्छा है, डाइट जुड़ेंगे तो और अच्छा है। ये एक प्रक्रिया से सब कुछ बदल सकता है। इफ यू ऐड टू इट जस्ट बिफोर दैट डू एक्सरसाइज एंड टेक राइट डाइट, वेरी फंटास्टिक रिजल्ट विल कम। एंड मोर देन 50% ऑफ प्रॉब्लम इज डन इन द इनिशियल स्टेज बाय ब्रीदिंग। 50% का प्रॉब्लम इनिशियल स्टेज में ब्रीदिंग से होगा। अब ये वाला सही रखेंगे तो ज्यादा चलते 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 कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। एक प्रक्रिया बहुत इंपॉर्टेंट है। योगी रामचंद्र का क्या बोलते हैं सुनते हैं। एमिनेंट अथॉरिटीज हैव स्टेटेड दैट वन जनरेशन ऑफ करेक्ट ब्रीदर्स वुड रिजनरेट द रेस एंड डिसीज वुड बी सो रेयर एज टू बी लुक्ड अपॉन एज क्यूरियोसिटी। एक जनरेशन हम लोग अगर सही ब्रीथ करेंगे तो ऐसा होगा कि किसी कोई बीमारी बीमार हुआ तो आश्चर्यजनक से देखेंगे कि भाई बीमार हुआ ही कैसे, क्या बीमारी है, बीमारी क्या ही दिखेगा नहीं है, ब्रीदिंग से सारा कुछ ब्रीदिंग में है। इसको फिजिकल लेवल में, एनर्जी लेवल में, ऑक्सीजन लेवल, ऑफ कोर्स हेल्थ लेवल में, ये भावना संतुलन लाने में, विचार स्पष्ट करने में और आध्यात्मिक कनेक्शन बनाने में काम आता है। द ब्रीदिंग विल हेल्प यू, रिदमिक ब्रीदिंग विल रियली हेल्प यू नॉट ओनली टू ऑक्सीजनेट एंड प्यूरिफाई योर ब्लड, नॉट ओनली स्ट्रेंथन योर एनर्जी बॉडी, नॉट ओनली बैलेंस योर इमोशन, and not only make you thinker, clear thinker, but connect you spiritually. This one activity is complete yoga. If done after exercise and if you take a little diet, if it is done properly, regulate your breathing, regulate your mind. Man ko regulate karne ke liye breathing ko regulate karo. Hamare haath mein control hai. Bhautik aur adhyatmik ke beech mein, bhautik bhavanatmak aur ye manamay and विज्ञानमय और आध्यात्मिक के बीच में कनेक्शन ब्रीदिंग है।
The connection between the physical, emotional, mental, and higher mental and intuitional is breathing. So when you regulate your breathing, regulate all these things. Yeah, that is controlling and regulating yourself. After that, you observe your breathing. That is dhyana. That is jnana yoga. First of all, you have to fit to do jnana yoga. Some purification is required. अगर आप ब्रीदिंग को रेगुलेट करते हैं, कंट्रोल करते हैं, नियंत्रण में आते हैं, ये सब होगा, कनेक्शन हो रहा है। एक बार ये हो गया, आप एक ब्रीदिंग के ऊपर में ध्यान देंगे तो ये ध्यान योग है, और ध्यान योग आपको ज्ञान तक ले जाएगा। ये एक ऐसा चीज है, पूरा रेस चेंज हो जाएगा। आप इसको समझिए, अगर 3 बार ही तो करना है इसको, 5-5 मिनट। आप एक बार समझिए, हम ये शरीर में आए हैं कुछ करके करने के लिए, और अपना क्षमता बढ़ा के वो करना चाहिए। हम हमेशा मेडिटेशन ध्यान में ऊपर रहेंगे तो ऊपर ही रहना था, नीचे क्यों आए? ऊपर का कनेक्शन बना के नीचे का काम करना है, याद रखो। वी हैव कम इन द फिजिकल बॉडी, मेंटेन द बॉडी एंड यूज इट टू बिकम ए डिवाइन चैनल। इफ यू वॉन्ट टू रिमेन ऑल द टाइम देयर ओनली, देन व्हाई यू हैव कम इन दिस बॉडी? यू कैन रिमेन देयर, बट यू मस्ट वर्क हियर। You have to understand that, then you can work exactly for what for you have come. That is what is meaning of yoga, to become a greater divine channel of the planetary god. पृथ्वी का परब्रह्मन का महत्वपूर्ण सेवक बनने के लिए हम आए हैं, और इसके लिए हमको मार्गदर्शन चाहिए, कनेक्शन चाहिए, हमारा संतुलन में रखना चाहिए, प्रत्यक्ष ज्ञान में रहना चाहिए, और काम करना चाहिए नीचे जो जरूरी है, इसके लिए आए। We have come for that. Understand this one statement on this International Yoga Day, your life will be made. Listen to me carefully. You do this breathing which we are giving here, available in our app every day 3 times, period. But you have to do 3 times like you take food, you eat this. If you have not done breathing, don't eat food. Make a commitment to yourself that you will breathe, then only you will eat food. That's it. If you do this one activity, period, your life is changed. And make sure that all people around you do it. You do it, get benefited and promote it. What is human heritage? You have a duty and responsibility to propagate something by which you got benefited. You do this. It is very simple. It is so simple that people don't believe it. That's why I have to put Yogi Ramacharaka's statement here. He's a great scientist. He has talked about everything. Chewing, eating, drinking water, everything he has talked. Now, An intelligent control of our breathing power will lengthen our days upon the earth by giving and as increased vitality and powers of resistance, immune system state. Yahan pe aa gaya. Kuch dimag ka istemal karo, ye saans prakriya ko regulation rao, niyantran mein lao, ye hamara duniya mein lamba samay tak rah sakte hai aur swasth reh sakta hai. Humko ये ऊर्जा प्रदान होता है, वाइटालिटी, ओजस मिलेगा, और रोग को रोकने का ताकत, पावर ऑफ रेसिस्टेंस, इम्यून सिस्टम बढ़ेगा। ये दोनों चीज आप आज समझ गए, बाकी चीज तो थोड़ा बोनस है, ये दोनों समझ लो आप। हैविंग कम हियर, प्रैक्टिस विद अस दिस टू, नाउ रेस्ट ऑल विल टॉक, योगा यूनियन एवरीथिंग हैपेंस। पीपल टॉक मेनी थिंग्स, मस्ट डू सिंपल थिंग्स। लोग बहुत ज्यादा चीज करते हैं, छोटा चीज कहे, वॉक द टॉक। हम लोग जो बात कर रहे हैं, लोग हमारे नहीं सुनते। क्यों नहीं सुनते? हम खुद प्रैक्टिस नहीं करते हैं। सर आई हैव टोल्ड, मैं सबको बोला, वो लोग सुनते नहीं है, क्योंकि आप खुद करते नहीं है, कौन सुनेगा तुम्हारा? आप खुद वो दिखाते नहीं है कि आपका स्वस्थता है नहीं, आपके अंदर में शांति नहीं है, आपका बीमार पड़े हुए हैं। आप बोलते हैं कि इससे बीमार ठीक हो जाएगा, लेकिन आपका खुद हुआ नहीं है, तो क्या बताएंगे आप दूसरों? यू कीप टेलिंग पीपल कि यू डूइंग दिस विल हेल्प यू एंड डूइंग दिस विल हेल्प यू एंड बट इफ यू आर नॉट हेल्प यूर सेल्फ, हाउ कैन यू शो एनी थिंग? वॉक द टॉक। आप जो बताना चाहते हैं उसको पहले प्रैक्टिस करो, उससे फायदा पाओ। करेज ऑफ कन्विशन इसे बोलते हैं, विश्वास के साथ आप बोल सकते हैं। अगर आप, ये इंटरनल नॉलेज होना चाहिए हमारा, ये इसको बोलते हैं विश्वास, सही विश्वास, अंधविश्वास नहीं। ये एक चीज आप प्रैक्टिस करके देखिए 1 हफ्ता, अगर फायदा नहीं हुआ तो फिर छोड़ दीजिए, फायदा हुआ तो आपका धर्म है, इसको प्रोपागेट कीजिए, हर एक को प्रोपागेट कीजिए जो भी मिलने आता है। वैसे ही रेस चेंज होगा, जैसा वायरस स्प्रेड होता है उससे ज्यादा फास्ट ये वाला ब्रीदिंग स्प्रेड कीजिए। आप हर दिन 2-4 लोगों को सिखा दीजिए, 5 मिनट 10 मिनट स्पेंड कीजिए, एक ट्रैक दीजिए। आपको कुछ करने नहीं, एक बार समझाना जरूरी है।
और इसके बारे में थोड़ा सा बताएंगे। सांस लेंगे तो पेट बाहर आए, फर्स्ट टेक्निक यह है, सांस छोड़ेंगे पेट अंदर जाए, डायफ्राम नीचे आना चाहिए। व्हेन यू इनहेल द बेली मस्ट कम आउट, डायफ्राम गोज डाउन, लंग कैपेसिटी यूटिलाइजेशन इंक्रीजेस, 60-70% यूटिलाइज लंग कैपेसिटी, अदरवाइज यू आर यूजिंग ओनली 15%, एंड एक्सहेल कंप्लीटली, टॉक्सिन इज गॉन, सो ब्लड गेट्स स्ट्रेट अवे प्यूरिफाइड एंड स्ट्रेंथेंड स्ट्रेट अवे इन 2 breaths, 3 breaths। So this rhythmic breathing also balances your emotion. 60-70% utilization lung capacity done by rhythmic breathing, just few minutes. इसके आगे special breathing हमने दिया है, अब लोग infected है, lungs affected है, इनके लिए second breathing है, पहला वाला करने के बाद दूसरा करना चाहिए। After doing first one, you do few times this one, it makes you utilize 80-90% of lung capacity, middle, upper middle, lower middle upper, first lower then middle upper. 60-70% rhythmic breathing uses middle and lower capacity, lower and middle capacity. मध्य और नीचे और मध्य का capacity use करता है rhythmic breathing. ये complete breath नीचे का, मध्य का, फेफड़ों का, ऊपर का, तीनों stages का इस्तेमाल करता है, 80-90% utilize होता है. इसके साथ में एक breathing ये normally सिखाया नहीं जाता है, इस समय हम सिखा दिए हैं और इसको video में लगाया है ताकि लोगों का फायदा हो. ये वाला technique है cleansing breath, शुद्धिकरण breath. ये क्या करता है, जो लंग के पास हमारा खत्म हो चुका है, बंद हो चुका है गलत ब्रीदिंग के कारण, इसको रिगेन कर सकता है, तो हमारा लंग कैपेसिटी को इंक्रीज कर सकता है, तो इम्यून सिस्टम बढ़ेगा सीधा. योगी रमा सर का 2 statements याद रखो, हमने जो बोला है ये ब्रीदिंग करना है हमको. इससे पहले एक्सरसाइज करेंगे, ब्रीदिंग करेंगे, आगे फिर डाइट के बारे में बात करेंगे, मेडिटेशन, फॉरगिवनेस साधना, फिर उपचार, दिव्य उपचार होगा, संगम शरणम गच्छामि होगा. आप हम लोग अभी ये चीज करें, एक्सरसाइज से लेके ब्रीदिंग करें, अगला 10-15 मिनट आप थोड़ा उठिए, आप जैसे भी बैठे हैं कोई बड़ा चीज नहीं चाहिए, सिंपल साधारण से उठिए, सीधा खड़े हुए, बाकी चीज अलग रखिए, थोड़ा सिंपल एक्सरसाइज सुपर विन्यासन से शुरू करते हैं. लेट अस ऑल ऑफ अस डू. Let us do super asana to balance mental intelligence, to intuitive intelligence, and also simultaneously upgrade brain and strengthen physical body. Touch your right earlobe with your thumb outside and index finger, both tips. And over to touch the left earlobe with the right hand, thumb and index. Connect tongue to the upper palate. Stand shoulder width. Legs apart, shoulder width. Inhale, down and exhale up. Inhale, hold, exhale, hold. We'll do 40 times. Face east.
That's all. Eye rotation clockwise. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Reverse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Neck up and down. Neck down first. Start. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Neck right and left. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Upper body twist. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10, 11, 11, 12, 12. Hip rotation clockwise. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, and 12. Reverse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bending forward, backward, from backward position. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Arms rotation backward. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Forward. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, and 12. Elbow and fist exercises. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Wrist rotation. Inward. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Outward. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Fist and finger stretching. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Semi-squats. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 50. Knee flex. Start from backward position. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Right knee, left knee. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ankle up and down. Right ankle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ankle rotation clockwise. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Reverse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Right ankle, toe up and down. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Left ankle up and down. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Clockwise. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Reverse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Two up and down. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. We will do one more. Thank you.
आत्मा नमस्ते. सिट फॉरवर्ड इन आवर चेयर्स, स्पाइन इरेक्ट. लेट अस डू रिदमिक योगिक ब्रीदिंग और प्राणिक ब्रीदिंग विद रिदम. कनेक्ट टंग टू द अपर पैलेट. पुट योर वन हैंड ऑन योर नेवल. पुश द बेली इनसाइड. होल्ड स्लोली. पुश द बेली आउट. Hold once more smoothly, push the belly in. Hold, exhale, keeping the belly in, exhale, exhale, keep the belly in only, exhale fully, slowly inhale as the belly comes out, smoothly, fully, hold, exhale slowly as the belly goes in. Hold, keep holding. We start inhalation with the beat, do with rhythm. Hold, exhale, hold, continue. Let us do complete breath and closing breath. Spine erect, sit forward nicely.
connect tongue to palate. Inhale slowly, belly out, lungs filling lower, then mid, and then shoulders pull back, upper part. Complete breath. All the three portions filled, hold. Slowly exhale, belly in from lower portion, middle portion, upper portion. Lift up the ribcage little, hold. Ribcage normal position. From this position, again inhale, second cycle. Belly out, lower part of the lungs, middle part of the lungs. Chest out, upper part. Hold. Exhale, belly in. Diaphragm slowly up. Middle portion, upper portion, lift up the ribcage little in a smooth manner. Hold. Ribcage normal position. Now we will do cleansing breath. Inhale, belly out. Diaphragm down. Lower, middle, shoulders back. Full, complete breath. Hold. Cleansing breath to the lips. Whistling position. Hold. Inhale, belly out, diaphragm down, middle portion, shoulders back, complete breath, hold. Once more cleansing breath. Maintain a posture, hold. Again, complete breath, inhale, belly out, diaphragm down, lungs lower, middle, shoulders back, fill upper portion of lungs consciously, hold. Exhale, slowly belly in, diaphragm is lifted up, emptying the lungs, lift the ribcage in a smooth manner, empty the lungs as much full, hold. Normalize your chest, second cycle again, inhale, belly out. Diaphragm down, lower lungs, middle lungs, shoulders back, upper lungs, hold. Exhale, belly in, diaphragm up, slowly empty the lungs smoothly. Smooth motion, lift your ribcage, hold. Normalize the ribcage. Again, inhale, normalize your breathing. You can repeat if required, two more cleansing breath, two more complete breath. Atma Namaste, welcome back to again little session. Then we'll do practice of certain techniques and meditation and healing. Now we'll come to the right food. Denmark case study during First World War, forced to become vegetarian because the supplies were less. Death rate in the capital city between October 1917 to 1918 dropped to the lowest rate in history. Death by disease dropped by 34% over the previous two decades and in the midst of the world war. Yuddh ke dauran ye Denmark ko supply band ho gaya tha to unhone pure sab log vegetarian majburan banna pada aur history mein 1917-1980 के दौरान सबसे कम डेथ रेट, सबसे कम मरने का रेट हुआ. प्रीवियस पिछले दो डिकेड के हिसाब से 34% कम हुआ. इसका मतलब है आप जब प्रॉब्लम है प्लान डाइट में जाए. व्हेन देयर इज अ प्रॉब्लम गेट इनटू वेजिटेरियन डाइट, इजी टू डाइजेस्ट. Understand vegetarian diet has more energy
natural energy, bioenergy, plants have energy, we have talked about it. Look into the research available, this is a very fantastic data available. ये सबसे महत्वपूर्ण डेटा अवेलेबल है, ये है। तो जब तकलीफ आए तो इसमें जाओ, इम्यून सिस्टम बढ़ेगा जरूर इससे। आप एक एप्पल के बारे में देखेंगे, आप इंटरनेट पर जाके देखिए, इसमें 4000 न्यूट्रिएंट्स एंड मिनरल है, और ज्यादा भी हो सकते, इतना ही जाना है साइंस में। एंड सो विद द केस विथ एनी एंड एवरी नेचुरल रॉ फूड, हर चीज में यह है। और फ्रूट इज गॉड डाइट, इज ऑलरेडी डाइजेस्टेड एंड कुक्ड। ये फ्रूट डाइट जो है परब्रह्मन का डाइट है, ऑलरेडी उसको पकाने का जरूरत नहीं है और हजम करने का भी जरूरत नहीं है। मुंह में चबाओ हजम होगा, याद रखो मुंह में चबाओ, यू चू इन द माउथ एनर्जी गेट्स अब्सॉर्ब्ड, दैट्स इट। सो व्हेन यू आर इन मोस्ट डिफिकल्ट कंडीशन गेट ऑन टू फूड डाइट, इफ यू आर नॉट इन अ डिफिकल्ट कंडीशन एटलीस्ट वन टाइम फुल फ्रूट डाइट। फॉर एग्जाम्पल इफ यू चूज टू टेक फ्रूट डाइट इन द मॉर्निंग, दैट इज प्रिफरेबल। You don't take anything up to lunch time, 1 o'clock, 1:30 time, anything else other than food. Do something like that. And your body gets regenerated. We'll not go much into it, but fruits have antioxidants, enzymes. Yeah. These enzymes dissolve the proteins into amino acids, which rebuild the body, regenerate the body. So body gets regenerated. फ्रूट्स के पास में एंजाइम्स है, एंटीऑक्सीडेंट्स है। एंजाइम्स क्या करते हैं, प्रोटीन को ब्रेक डाउन करते हैं, अमीनो एसिड में बदलते हैं, वो अमीनो एसिड्स हमको पुनर्जीवित करते हैं, इम्यून सिस्टम को स्ट्रेंथन भी करता है, दे स्ट्रेंथन इवन द इम्यून सिस्टम, वेरी सिंपल थिंग। सो व्हाट यू डू इफ यू हैव अ डिफिकल्ट प्रॉब्लम, गेट इनटू फुल फ्रूट डाइट, पार्शियल फास्टिंग, लंकनम परम औषधम। इफ यू हैव रियल प्रॉब्लम कम खाओ, लंकनम परम औषधम संस्कृत का वेदा से आता है, तो सीधी बात है, कम खाओ। जानवर को देखो, जब बीमार होता है खाता नहीं है, कम खाओ और सही खाओ। और क्या खाने के लिए लेंगे, कैसे खाना है, चबा के खाना है, धीरे से खाना है, क्योंकि मुंह में अब्सॉर्ब होता है एनर्जी। अंडरस्टैंड दिस वेरी क्लियरली। उसके बाद में स्प्रोट्स है, ये भी कुक्ड है, नेचर कुक्ड है, लेकिन डाइजेस्टेड नहीं है, ये भी अच्छा है, अगर आप हजम कर सकते तो ये ले, पहले तो फ्रूट डाइट देन ये। और उसके अलावा कुछ और लेना ले सकने के लिए, ये नट्स है, रेजिन्स है, ये सब नेचुरल फूड्स है, इसमें एनर्जी है, बायोप्लास्मिक एनर्जी है, एनर्जी इज देयर इन दिस नेचुरल फूड्स विदाउट कुकिंग, विच इज डिस्ट्रॉयड, न्यूट्रिएंट्स एंड एनर्जी डिस्ट्रॉयड बाय कुकिंग। कुकिंग करके खत्म होता है, जो कुक बिना कुक के खा सकते वो खाओ बिना पका के। इसमें कुछ हजम करने वाले हैं, कुछ पहले से हजम है, जैसे रेजिन्स है पहले से हजम है, किशमिश जैसा चीज, लेकिन कुछ हजम करना पड़ेगा, लेकिन ये नेचुरल फूड है, स्ट्रेंथ देगा बॉडी को, ताकत देगा। और ये सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट चीज है, क्या खा रहे हैं इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट है कैसे खा रहे हैं। मोर इंपॉर्टेंट इज चूइंग वेल, चूइंग ब्रेक्स डाउन द फूड, सलाइवा मिक्सेस, डाइजेशन बिकम इजी एंड एवरीथिंग इज ऑल राइट एंड यू कैन ऑब्जर्व द न्यूट्रिएंट्स। यू ईट राइट फूड बट यू डोंट ऑब्जर्व, यू डोंट डाइजेस्ट, व्हाट इज द आइडिया? सो देयर इज ईटिंग इज वन थिंग, डाइजेशन इज अनदर थिंग, ऑब्जर्विंग इज थर्ड थिंग, एलिमिनेटिंग इज अनदर थिंग। सही खुराक एक बात है, सही चबा के खाना और बात है, उसको पचना और बात है, पचने के बाद उस ऊर्जा को, उस पोषक तत्व को ग्रहण करना और बात है, उसके बाद में बेकार चीज को छोड़ देना और बात है। ये सारे चीज सही होना चाहिए हमको, ऑल दिस थिंग्स हैव टू बी डन वेल। हम लोग ऐसा नहीं खाते, ऐसा खाते हैं हम लोग, ऐसा मुंह में स्टफ करते हैं एज इफ देखने के लिए निशानी है, टीथ शो के लिए है, दांतों का इस्तेमाल नहीं करते, ये थोड़ा एग्जाजरेशन है बट ऐसा बता रहे हैं। हाउ मेनी ऑफ अस चू वेल एंड टू ब्रेक डाउन द फूड एंड मिक्स विद सलाइवा प्रॉपरली, मिक्स करो। और जूसेस सिप करते तो मुंह में रख के सिप करना है, पानी लेते हैं, पानी सिप करके लेना है, क्योंकि उसमें ऊर्जा ग्रहण करे मुंह में। अगर नहीं करेंगे, इम्प्रॉपर डाइजेशन, पचेगा ठीक से नहीं, तो क्या क्या हो, किस कारण है, गलत फूड सही समय से छपाए नहीं, नॉट च्यूड वेल एंड स्टमक फुल। अरे स्टमक में जगह होना चाहिए फूड को मूव करने के लिए, स्टमक फुल खाना नहीं चाहिए, 2/3 हाफ स्टमक खाओ, और 2-3 घंटे में और खाना मिलने वाला है, क्यों इतना खाना है, उसको पचने दो, अलाउ द फूड टू दिस थिंग, 2/3 to 1/2 स्टमक ओनली एट। इफ नॉट व्हाट हैपेंस, इट गेट फर्मेंटेड, इंपॉर्टेंट डाइजेस्टेड। तो आप ये फर्मेंटेड, ये ऐसा खराब वाला चीज को पेट में लेके घूम रहा है, ईस्ट पार्ट बोलता है इसको,
इमेजिन कीजिए, आप इमेजिन व्हाट यू आर कैरिंग इन द स्टमक. सो सफिशिएंट कंजम्पशन वाटर, यू मस्ट अंडरस्टैंड नथिंग कैन रिप्लेस सफिशिएंट कंजम्पशन वाटर. बॉडी इज 2/3 और मोर वाटर. सो इफ वाटर इज लेस, हु विल प्रोवाइड इट? इफ वाटर लिटिल मोर, 10% मोर, बॉडी विल थ्रो इट. इफ वाटर इज लेस, वॉट विल यू डू? सो यू हैव टू कंज्यूम सफिशिएंट वाटर बाय सीपिंग. ऑब्जर्व द एनर्जी स्लोली. 70% वाटर, टेक सफिशिएंट वाटर बाय सीपिंग अबाउट 2 टू 2.5 लीटर फॉर 60 टू 75 केजी वेट. इज अबाउट 300 ml फॉर 10 केजी वेट. इतना वेट के हिसाब से 2 से 2.5 लीटर पियो. खाने के टाइम पे कम पानी पियो. ऐसा चबा के खाते रहेंगे तो पानी का जरूरत नहीं पड़ा. जल्दी जल्दी खाएंगे तभी तो पानी का जरूरत पड़ता है. और अपना जो जूसेस है डाइल्यूट होता है. योर डाइजेस्ट डाइल्यूटेड बाय टू मच ऑफ वाटर व्हाइल ईटिंग. नाउ इसको देख लीजिए, ये गंदा नाला है. इट्स ए डर्टी ड्रेन वाटर. अब जब हमको कॉन्स्टिपेशन हुआ, इसका मतलब क्या है कि हमको शरीर में सफिशिएंट पानी नहीं लिया है. तो क्या करता है शरीर, अपना लार्ज इंटेस्टाइन से जो बाहर जाने वाला पानी को वहां से ग्रहण कर लेता है और कॉन्स्टिपेशन हो जाता है. व्हेन यू डोंट टेक सफिशिएंट वाटर, द बॉडी पुल्स बैक द वाटर फ्रॉम द लार्ज इंटेस्टाइन. द डर्टी वाटर गोइंग अप विद व्हिच इट्स टू बी एक्सक्रीटेड एंड व्हाट हैपेंस यू गेट कॉन्स्टिपेशन. इट मींस व्हेन यू हैव कॉन्स्टिपेशन, इंस्टेड ऑफ ईटिंग नॉर्मल, ड्रिंकिंग नॉर्मल वाटर, यू आर ड्रिंकिंग गटर वाटर. अगर आपको कॉन्स्टिपेशन हो गया है, इसका मतलब यह है आप शुद्ध पानी पीने की जगह गटर का पानी पी रहे हैं. कॉन्स्टिपेशन इंप्लाई बॉडी हैज शॉर्टेज ऑफ वाटर फ्रॉम लार्ज इंटेस्टाइन इन दैट केस, एंड दिस इंप्लाइज वी आर हैविंग गटर पानी. जब जब कॉन्स्टिपेशन होती है, याद रखो कॉन्स्टिपेशन होने ना दो. फॉरगिवनेस साधना, क्षमा साधना क्यों करना है? अपने फायदे के लिए करना है, स्मार्ट थिंग है. इससे हम मुक्त होंगे, आगे बढ़ेंगे. इफ यू डोंट फॉरगिव, यू विल बी परपेचुअली अंडर द कंट्रोल ऑफ दोज हुम यू डोंट फॉरगिव, एंड यू विल ड्राई अप लाइक ए ड्राई बोर्ड. आप क्षमा नहीं करेंगे, जिनको आप क्षमा नहीं करते उनका, उनके हाथों में कठपुतली है आप, और आप लकड़ी के, सूखे लकड़ी के जैसा बन जाएंगे. महात्मा गांधी के बाद सीधा आता है, द वीक कैन नेवर फॉरगिव, फॉरगिवनेस इज एट्रीब्यूट ऑफ द स्ट्रांग. कमजोर कभी माफ नहीं कर सकता. ये वाला ये ताकतवर का खेल है. इसका मतलब यह है कि फॉरगिवनेस साधना करते जाओ, आप कमजोर से ताकतवर बनेंगे. इफ यू प्रैक्टिस फॉरगिवनेस साधना, यू स्टार्ट बिकमिंग स्ट्रांगर एंड स्ट्रांगर. नॉट वन सिस्टम, एवरीबडी टॉक्ड अबाउट इट. फॉर इट इज इन फॉरगिविंग दैट यू आर फॉरगिवन, सेंट फ्रांसिस ऑफ असीसी. आप क्षमा करने में क्षमा मिलेगा, मतलब ये स्मार्ट चीज है. फॉरगिव फॉर ओन हेल्थ एंड हैप्पीनेस. अपना खुद का स्वस्थता और खुशी के लिए आप क्षमा करो. दूसरों के फायदा नहीं, आप कोई मेहरबानी नहीं कर रहे. यू आर नॉट डूइंग एनी फेवर टू एनीबॉडी. लॉर्ड बुद्धा, सी हाउ मेनी पीपल हैव टॉक्ड अबाउट इट डिफरेंट टाइम्स. सो एनवायरनमेंट एंड एटीट्यूड टू एनवायरनमेंट. ब्रूस लिप्टन थिंग कोटेड बाय डॉक्टर एपीजे कलाम. इट इज एनवायरनमेंट एंड मोर स्पेसिफिकली अवर परसेप्शन टू द एनवायरनमेंट दैट कंट्रोल्स जीन एक्टिविटी. हम लोग सोचते हैं जीन से सब होता है, लेकिन हमारा वातावरण और वातावरण का प्रति हमारा रवैया से हमारा जीन प्रभावित होता है. इसका मतलब माइंड ओवर मैटर, जो भी है उसको बदल सकते हैं हम. अल्फा स्टेट में आए तो बदल जाएंगे, हमारे टेक्निक्स में अल्फा स्टेट में आ सकता है. बाय कमिंग टू अल्फा स्टेट यू कैन कंट्रोल दिस एक्टिविटी एंड ऑल अवर टेक्निक्स ब्रिंग यू टू अल्फा स्टेट. नेगेटिव कंट्रीब्यूशन टू एनवायरमेंट, एंगर, सैडनेस, फियर. गुस्सा, उदासी तत्व, डर से हम वातावरण में ये नकारात्मक ऊर्जा लाते हैं. पॉजिटिव कंट्रीब्यूशन एनवायरमेंट, एंथुसियाज्म, जॉय. ऑलरेडी बोला है, खुशी से काम करो, जॉय से रहो. सो योर जीन एक्टिविटी गेट्स मॉडिफाइड. यू क्रिएट ए गुड एनवायरमेंट फॉर योर चिल्ड्रन. बच्चों के लिए एनवायरमेंट से प्रभावित होते हैं. क्या वातावरण आप प्रदान कर रहे हैं सबके लिए? चेंजिंग एटीट्यूड टू द एनवायरमेंट इज पॉसिबल बाई कमिंग टू अल्फा स्टेट बाई यूजिंग वेरियस टेक्निक्स. ये अल्फा स्टेट में आके हो सकता है. सुपर ब्रेनासना एक है, एक्सरसाइज है, ब्रीदिंग है, फॉरगिवनेस है, और मेडिटेशन है, हीलिंग है, ये सब चीज है. इरेजिंग, अपने अजना के बारे में बात किया. आप अजना टच कीजिए लेफ्ट हैंड में. जब जब नकारात्मक विचार और भावना होता है, इट इज विल एस्पेक्ट. यू एक्टिवेट द विल एस्पेक्ट बाय टचिंग अजना एंड यू बी अवेयर ऑफ द क्राउन. सहस्रार पे ध्यान दीजिए तो दिव्य शक्ति आता है. कॉन्शियस अवेयर ऑफ द क्राउन, यू गेट डिवाइन एनर्जी एंड यूज अदर हैंड एंड एज इफ यू आर इरेजिंग इट. इफ एनी नेगेटिव फील कम्स, इरेज. एनी नेगेटिव थॉट कम्स, इरेज.
एनी लिमिटेड थॉट कम्स एरेज, ये नहीं हो सकता एरेज, ये हो सकता है, ये नहीं कर सकता एरेज, ये करेगा, ये कभी नहीं बदलेगा एरेज, ये बदलेगा। हम लोग किसी के ऊपर में नेगेटिव थॉट क्यों लगाया, कर्म बनाया। ही कैन नॉट चेंज एरेज, ही कैन चेंज, रिवर्स इट बाय पॉजिटिव अफर्मेशन। सो दिस इज व्हाट इज एरेजिंग, यू आर योर ओन बॉस, अजना इज विल एस्पेक्ट, क्राउन इज डिवाइन एनर्जी, यू एरेज। सो देन रिवर्स द स्टेटमेंट, ये नहीं हो सकता एरेज, ये हो सकता है, ब्लेस करो। ये ठीक नहीं हो रहा है एरेज, ये ठीक हो रहा है, होगा, ऊर्जा दे दो, गिव। दिस एरेजिंग टेक्निक इज इन योर हैंड, वेरी सिंपल टेक्निक। नाउ देन यू डू पॉजिटिव अफर्मेशन आफ्टर एरेजिंग। आप मेरे साथ दोहराइए, आई एम कॉन्स्टेंटली रेडिएटिंग गुडनेस इन माई थॉट्स, फीलिंग, स्पीच, एक्शन, एंड ओनली गुडनेस कैन कम टू मी। मैं निरंतर अच्छाई प्रसारित कर रहा हूं या कर रही हूं, विचारों में, भावनाओं में, बोलने में और करने में। हाँ, और केवल अच्छा ही मेरे पास आएगी, ठीक है, ये बोलते रहो। नकारात्मक चीज इरेज करो, ये करो। और मेडिटेशन, प्रेयर, मंत्रस में क्या होता है, हमारा कंपन बढ़ता है, वाइब्रेशन लेवल बढ़ता है, आवा मुलायम होता है, फ्रीक्वेंसी बढ़ता है, तो एनर्जी बढ़ता है, फ्रीक्वेंसी इज प्रोपोर्शनल टू एनर्जी। सो व्हेनेवर यू चैंट दिस मंत्रस प्रॉपरली फॉर विद अ पर्पस, यू कैन अपलिफ्ट योर एनर्जी बॉडीज, इमोशनल, मेंटल स्टेट, बिकॉज द वाइब्रेशन लेवल रेजेस एंड नेगेटिव एनर्जीज गेट ड्रॉप्ड। अंडरस्टैंड, हायर वाइब्रेशन मीन्स हायर फ्रीक्वेंसी, जस्ट सिंपली अंडरस्टैंड, हायर वाइब्रेशन मीन्स यू आर प्यूरिफाइड, हायर वाइब्रेशन मीन्स यू आर स्ट्रेंथन्ड, हायर वाइब्रेशन मीन्स यू आर ट्यूनिंग अप। तीन चीज याद रखो, मुलायम मतलब ज्यादा ऊर्जा है, शुद्धिकरण भी है, और मुलायम का मतलब हम लोग का ट्यूनिंग ऊपर हो रहा है। आपका मर्जी का मंत्र यूज करे, ओम आमीन आमीन, शांति मंत्र ओम शांति, आप दुआ मांगे, सबका मंगल मांग होना मांगे, प्लांट पीस मेडिटेशन माध्यम बने धरती में शांति लाने के लिए, और ग्रेट इन्वोकेशन करें धरती में दिव्य कांति, दिव्य शक्ति, दिव्य प्रेम के माध्यम बने। यू कैन डू शांति मंत्र, यू कैन ओम शांति शांति ओम, यू कैन आस्क फॉर दुआ और ब्लेसिंग, यू कैन डू प्लांट पीस मेडिटेशन, बीकम अ चैनल टू ब्रिंग पीस ऑन अर्थ, यू कैन डू ग्रेट इन्वोकेशन टू ब्रिंग डिवाइन लाइट, डिवाइन लव, डिवाइन पावर इन टू द अर्थ। दीज आर मेनी टेक्निक्स एंड मेडिटेशंस, यू कैन डू मेनी थिंग्स, वॉट एवर यूर चॉइस, देर इज नो लिमिट टू इट, देर आर सो मनी, यू डोंट हैव टू डू एवरीथिंग। इतने सारे चीजें, सब चीज करने का जरूरत नहीं, जो आपको पसंद है, जो आपको अच्छा लगता है, जिसको आपने प्रैक्टिस करके देखे वो कर लीजिए। हम लोग जो प्रैक्टिस किए वो आपको दिखा रहे हैं, ये उससे सीमित नहीं है, इट इज नॉट एंड्स देयर, एवरीथिंग इज देयर। और प्लांट पीस मेडिटेशन क्या है, धरती में ऊर्जा, आभा मंडल क्लीन करेंगे, हमारा आभा क्लीन होगा, उससे क्या स्पष्ट सा देख सकेंगे, वी कैन सी क्लियरली व्हेन आवर इज क्लीन। सो यू टेक लाइक फिजिकल बाथ, यू टेक स्पिरिचुअल बाथ एवरी डे, यू कैन डू इट। इफ यू कैन डू एक्सरसाइज एंड डू इट इज फाइन, इफ यू आर नॉट एबल टू एक्सरसाइज डोंट डू मेडिटेशन। आप एक्सरसाइज नहीं कर सकते तो मेडिटेशन ना करें, एक्सरसाइज करें पहले। आपका शीशा कलर्ड है, आवा कलर्ड है तो दिखता नहीं है सारा ठीक से, और कलर नहीं दिखता है, और मड है इसके ऊपर रेत पड़ा हुआ है आपका शीशा में, तो दिखता भी नहीं है, दिखता ना सही। तो ये आभा मंडल शुद्ध होने का क्या तरीका है, ये सब हमारा यूपी का तरीका है, एक सिंपल है, मेडिटेशन भी है। इफ यू वॉन्ट एयर विथ ग्रेटर फोर्स टू कम इन फ्रॉम द डोर, जस्ट ओपनिंग द डोर इज नॉट सफिशियंट। आपको हवा चाहिए दरवाजे से, वो खोलने से काफी नहीं है, खिड़की भी खोलो या डोर ओपन अपोजिट डोलो। सो ये हमारा आना चक्र खिड़की है, ये सहस्रार ब्रह्म चक्र दरवाजा है, और हार्ट चक्र इज अ विंडो, एंड अवर क्राउन चक्र इज अ गेट, सो बिकम अ चैनल एंड यू गेट प्यूरिफाइड स्ट्रेंथन्ड एम्पावर्ड। आपका शुद्धिकरण होगा, उद्धार होगा, ताकत बढ़ेगा, ये है। अनाह चक्र से ब्लेस करो अर्थ को, उसके बाद साथ साथ से ब्लेस करो, दोनों से ब्लेस करो, और ओम का उच्चारण करके मुक्त हो जाओ। यू ब्लेस द अर्थ फ्रॉम द हार्ट सेंटर फॉर ह्यूमन लव, ये प्रेम का केंद्र है हार्ट, साथ साथ भी दान करते करो, ये दिव्य प्रेम का केंद्र है, और दोनों पे ध्यान देके करो, उसके बाद आप मुक्त हो जाओ, माध्यम बन के धरती के अंदर परिवर्तन लाने का ऊर्जा प्रदान करो। ऊर्जा बदलेगा तो, जैसे हमारा ऊर्जा बदलेगा तो हमारा उपचार होगा, और जैसे धरती का ऊर्जा बढ़ेगा उद्धार होगा, धरती का उपचार होगा। ये चक्र को अनाहत चक्र बोलते हैं, हार्ट चक्र को, क्यों,
ये अनाहता, ये हाथों से आप ताली मारी, ये हता है, ये शब्द फिजिकल शब्द है, ये शब्द ऊपर से जब कनेक्ट होगा आपको अंतर अंतर शब्द सुनाई देगा जो बिना भौतिक शब्द है. इफ यू क्लैप हैंड दिस इज हता. अनाहता मीन्स द साउंड, इनर साउंड विदाउट एनी फिजिकल साउंड. यू एक्सपीरियंस इट वेन यू कनेक्ट अप एट योर पर्सनैलिटी इटसेल्फ. जब हम कनेक्ट होंगे हम पर्सनैलिटी में आपको सही शब्द अंतर शब्द सुनाई देगा, मतलब अंतर शांति ये सब पर महसूस होगा. और जब हम ये मेडिटेशन करेंगे, देखिए क्या होता है, हमारा आभा मंडल में कितने विचार भावनाएं और कितना नकारात्मक ऊर्जा है ये क्लीन हो जाएगा. द ऑल काइंड ऑफ डर्टी एनर्जीज एंड नेगेटिव थॉट्स feelings is flooding will get purified as you do the become channel. Channel, if you become a channel, pipe gets cleaned. If you are a channel, same happens here. Your connecting increases. आपका कनेक्शन बढ़ेगा, आवंडल बढ़ेगा, आपका क्षमता बढ़ेगा ये मेडिटेशन करके. ये वाशिंगटन डीसी का ग्रुप मेडिटेशन का एक रिकॉर्ड है. महेश योगीस क्राइम रेट रिड्यूस्ड बाय 23.3% इन दिस मेडिटेशन इन 8 weeks टाइम. यू सी द ड्रॉपिंग रेट वेरी फास्ट, बट आफ्टर दैट मेडिटेशन वॉज नॉट कंटिन्यूड, नो सपोर्ट वॉज देयर. यहाँ 8 हफ्तों में इतना 23% क्राइम रेट ड्रॉप हुआ, लेकिन आगे ड्रॉप हो सकता था लेकिन मेडिटेशन किया नहीं गया उसके बाद में ग्रुप मेडिटेशन, क्योंकि इसमें 600-700 लोग से लेके 4000 तक चले गए. नंबर बढ़ता गया और क्राइम घटता गया. तो ग्रुप में करने से फायदा होता है. ये एक डॉक्यूमेंट है, एक हमारे पास और एक हमारा डॉक्यूमेंट है. ये है अनदर डॉक्यूमेंट इज विद अस इन 2017 वी डिड ग्रुप मेडिटेशन बैंगलोर एंड ब्लेस द बैंगलोर सिटी एंड ऑल एमिनेंट पीपल वर देयर. 2017 में 22 जनवरी को हमने किया है और मेडिटेशन करके ब्लेस किया बैंगलोर को. तो उसके बाद में हम भूल गए, हम चलते रहे. बाद में पता लगा एक रिपोर्ट मिला हमको, ये दिखाते हैं. वी फाउंड वन रिपोर्ट लेटर. दिस इज द रिपोर्ट विच वी गॉट फ्रॉम क्राइम रेट सेक्शन ऑफ द न्यूज पेपर एंड फ्रॉम ए रिपोर्टर. 10 से 15 दिन तक इसके बाद में मेजर क्राइम बैंगलोर में उस दौरान 22 जून 2019 में नहीं हुआ. आप चेक कर सकते हैं इसको. और क्राइम में काफी सुधार आया. 10 to 15 days she has observed that no major crime reported in their crime rate section of this newspaper and considerable reduction in the crime rate in the city that time. We just did one day but 1400 people. We are on live now. Live if you do meditation, we are connected physically, we are separated but spiritually we are one. Like energy body, we are connected to other energy body. We can all together meditate from wherever we are in the globe together. हम जहाँ कहीं भी हैं सब लोग मिलकर meditation कर सकते हैं. अकेले में कर सकते, group में करें तो फायदा ज़्यादा होगा. ये proof है. Want to tell you about this small thing. Ultimately, yoga means union with the higher. ये 4 महावाक्य है. कभी मौका मिले तो समझ लें की कोशिश करना. हम एक बात दिखा देते हैं. ये महावाक्य से वेदा का एसेंस है. पहला महावाक्य प्रज्ञानम ब्रह्मानो, दैट मीन्स कॉन्शियसनेस इज ब्रह्मानो. मतलब हम परब्रह्म के अंदर है, बाहर है, हमारे आसपास में परब्रह्म ही है, सब में है, सबके अंदर बाहर है. इट इज फ्रॉम ऋग्वेदा एंड फ्रॉम इतित्रया उपनिषद. ऐत्रेय उपनिषद. अब प्रोनाउंसिंग करेक्टली, ऐत्रेय उपनिषद. It means it is a lakshana vakya, means defining sentence. Who is Brahman defining? Parabrahman is consciousness. He is not anything. Everything is within him. And without him, nothing is there. And you are that prajnanam brahmana, lakshana vakyam, defining sentence. It is the essence of the first Veda, Rig Veda. Second Veda, essence is aham brahmasvi, mai brahmano. क्योंकि वी आर चिल्ड्रन ऑफ गॉड, हम परब्रह्म के बच्चे हैं. इट इज फ्रॉम यजुर्वेदा एंड फ्रॉम बृंदारण्य उपनिषद. ये है अनुभव व्याख्या. व्हेन यू अचीव यूनियन विद द हायर यू एक्सपीरियंस इट. मेडिटेशन करके करके एक स्टेज में एक्सपीरियंस होता है अनुभव व्याख्या. थर्ड इज तत्वमसी, मीन्स मैं वो हूं ये नहीं हूं. तत्व मेरे अंदर में एसेंस जो है परमात्मा का एसेंस है. मैं वो हूँ, ये परमात्मा परब्रह्म से आता है, लेकिन मेरा तत्व परमात्मा से आता है. गॉड रियलाइजेशन है. आत्मा एकत्व होने के बाद में परमात्मा से एकत्व होना तत्वमसी बोलते हैं.
After union with the higher soul, you become one with the divine spark, it is Tattvamasi. It is from Samaveda and from Chando Jnanopasana, Chandogyopanishad. What vakya? This is Upadesha vakya. Teacher is teaching the student. You are not this body, you are the soul, you are not the soul, you are the Paramatma. You say you are Paramatma. This is Nirvana. This is one. Kasochilna, Tatita Vyaka hai, Samavedaka. And last, I am Atbrahman. Means that this Atman is Brahman. Yama Brahmani hai. Amar Atma Brahmani hai. Ilin karega soham, mayenai hum, wohum. Ichar. ये वाला जब बोलते हैं इट इज फ्रॉम अथर्वण वेद मांडुक्य उपनिषद एंड दिस इज असंधान वाक्य लिंकिंग स्टेटमेंट द स्टेटमेंट विच कीप्स अस कनेक्टेड टू द हायर रियलिटी ये लिंक करने का स्टेटमेंट है चार स्टेटमेंट है योग का मतलब ये है अल्टीमेटली हमको ये चार चीज समझना है अलग अलग स्तर पर अलग अलग तरीके से पर ब्रह्म कौन है हम उनसे एकत्व में है एक चाइना में जो कोविड सिचुएशन था तब वुहान से डेटा मिला था ये एक कार्डियक सर्जरी स्प्रिंगफील्ड का रीजनल मेडिकल सेंटर से उन्होंने ये रिपोर्ट निकाला था कि उनके पास आया था रिस्क ऑफ मोर्टलिटी फ्रॉम कोविड इफ यू हैव फॉलोइंग कंडीशंस अगर बीपी है हाइपरटेंशन है डायबिटीज है और हार्ट डिसीज है इफ दिस थिंग आर देयर द कोर मार ये वाला इससे ज्यादा डेथ हुआ है risk of mortality ye wala teen conditions hai what is the lesson to learn from this particular group of doctors from there they released it lesson to learn prevent high blood pressure first then you have a chance to prevent diabetes heart disease and death from covid and many other diseases india mein high blood pressure zyada hai nak mat khao bp sugar zyada hai sugar mat khao fructose khao fruit khao fructose is different from sugar refined things khatam karo खाओ मत अगर तुम किसी को प्यार करते हो नमक मत खाओ शुगर मत खाओ क्योंकि नुकसानदायक है इम्यून सिस्टम को डाउन करता है इसका प्रूफ है इफ रियली समबडी लव समबडी मेक टेक रिस्पॉन्सिबिलिटी मेंटेन गुड हेल्थ ड्रॉप योर साल्ट ड्रॉप योर शुगर इंस्टेड यूज लाइम द प्रूफ इज देयर गो टू saltkills.com सो दे हैव रिपोर्टेड दैट वाईपीवी बाय फार द वन एंड ओनली ऑर्गेनाइजेशन दैट हैज एड्रेस्ड डिसीज प्रिवेंशन बाय stress reduction meditation and breathing exercise aerobic anaerobic exercises proper diet plant based and no salt diet no added salt unhone ek statement diya yahan pe abhi tak ypv har nation sara cheez ko integrate kiya that's why we are integrated people integrated approach aur 10 tarike se theek ho sakta hai kyon na kare without all the prevention is not successful which is problem with all other organizations so unhone likha hai ye teen ke jagah pura prevention sambhav nahi hai ये प्रिवेंशन के लिए तीन चीज चाहिए और रिकवरी के लिए भी तीन चीज चाहिए सो उन्होंने बोला लर्न वाईपीवी प्रैक्टिस वाईपीवी टीच वाईपीवी प्रमोट वाईपीवी दिस इज कमिंग फ्रॉम ए मेडिकल साइंस कार्डियो थोरैक्स सर्जन अदर सर्जन सो दिस द लेटर विच इज देयर इश्यूड बाय देम आफ्टर दे हैव सम ऑफ देम विजिटेड अवर आश्रम एंड सीन व्हाट वी आर डूइंग एंड सीन अवर रिकवरीज ऑफ सर्टन हार्ट एंड अदर एलिमेंट्स दिस पीपल हैव गिवन दिस गाइडलाइन सो यू हैव healed more than 100 covid patients 19 cases covid 19 cases more than 100 any institute hospital or individual known to you affected by corona please approach us free ypv distant healing and guidance will be given kaise karna kya karna hai aur healing bhi hoga hum free mein karenge we need proper details and daily feedback humko sirf sahi details de kya kya problem hai aur daily feedback de hum karenge free mein feedback daily zarurat hai humko नंबर से यहाँ पे है नोट कीजिए या हमारा वेबसाइट पे ईमेल कीजिए ईमेल info@greatvision@gmail.com हम लास्ट में प्रैक्टिस करते हैं शांत रहिए हमारा रिसर्च वगैरह भी अवेलेबल है और हमारा लाइव सेशन 3 बार सुबह 7:30 बजे दोपहर 1 बजे और शाम को 6:30 बजे होता है वी हैव 3 लाइव सेशन एट 7:15 AM डेली एंड 1 PM and 6:30 PM daily. We don't discuss all this, just practice. In general, in morning we have a special discussion. Daily suggested, take Sathisabgal psyllium husk in the morning, 2 hours before breakfast. That keeps your intestine wet. Apne intestine ko nami rakhega,
कॉन्स्टिपेशन कम होगा लॉन्ग रन पे। साल्ट वाटर बाथ लीजिए, कुछ कीटाणु खत्म हो जाते हैं, इजी बात है। टेक वंस डेली फुल फ्रूट डाइट, सुबह कम से कम एक बार या दूसरे बार पूरा फ्रूट डाइट खाजिए। वन टाइम हैंडफुल नट्स, एक बार नट्स कीजिए, हैंडफुल मुट्ठी भर रेजिन्स, वन टाइम हैंडफुल स्प्राउट, मुट्ठी भर स्प्राउट खाइए और एक बार, या सलर्स खाइए, जो भी खा सकते हैं, लीव्स कीजिए, खा लीजिए टेंडर लीव्स, कुछ खाने के लीव्स होते हैं जो खा सकते हैं, जैसे तुलसी लीफ है और बाकी बहुत लीव्स है जो खाने के लीव्स है, सलाड्स में आते हैं लीव्स, एक ड्रमस्टिक का लीव्स है या कुछ इमली का लीफ टेंडर जो होता है, लाइट ग्रीन, लाइट व्हाइटिश ग्रीन होते हैं, हार्ड डार्क ग्रीन नहीं बने, वो लीव्स कोई भी खा सकते हैं जो सब्जी में है, वो सब खा सकते हैं, थोड़ा सा चार पांच है। इससे क्या होता है, इम्यून सिस्टम बढ़ेगा। रॉ डाइट इज अल्कलाइन डाइट विच बूस्ट इम्यूनिटी, प्रोवाइड्स न्यूट्रिएंट्स, एंजाइम्स एंड एंटीऑक्सीडेंट्स एंड बायोप्लास्मिक एनर्जी, एनर्जी प्रदान करते हैं। साल्ट एंड शुगर कंप्लीटली मिनिमाइज, कंजप्शन ऑफ ऑल रिफाइंड प्रोडक्ट्स मिनिमाइज करो। चू वेल एंड ईट, चू फूड टिल इट टर्न्स इनटू लिक्विड इन योर माउथ, चबा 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 के खाओ, वो द्रवक रूप में बनने के बाद में लो। इन केस ऑफ इन्फेक्शन टेक ओनली फ्रूट डाइट और डू पार्शियल फास्टिंग, इवन डायबिटिक पीपल कैन टेक फ्रूट डाइट लिमिटेड, और टेक सफिशियंट वाटर बाई सिपिंग अबाउट 2 to 2.5 liters ए 60 kg, ब्रीदिंग 3 times डेली आफ्टर फिजिकल एक्सरसाइज। इन्फेक्शन है तो हर घंटा ब्रीद करो, प्रैक्टिस बाई ज्वाइनिंग अवर सेशंस, 3 session है बता दिया ऑलरेडी। YPB रिसर्च हमारे पब्लिशन है, अंडरटेकन 4 empirical studies है, और ये कैसे इन्फेक्शन ट्रीट हुए यहाँ पे ypbgreatvision.com में, YPB रिसर्च में है, हमारा डाउनलोड कीजिए, इसमें सारा कुछ है। एनहेंस इम्यूनिटी वाला ब्रीदिंग भी है वहाँ पे, सजेस्टेड प्रैक्टिसेस है, हमारे यूट्यूब में वीडियोस है और टेस्टिमोनियल्स है, आप देख सकते हो, योग प्राण विद्या आश्रम, और हम प्रैक्टिस करेंगे तुरंत, लाइव में आते हैं फिर से।